ونشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وقيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم ما الصراط المستقيم فقال ما هو ما أنا عليه وأصحابي صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم قابل احترام علماء کرام اور نہایت ہی قابل احترام بھائی اور بزرگوں, سب سے پہلے تو اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ موقع دے دیا کہ فی بیت من بیوت اللہ, مسجد میں بیٹھ کر اللہ کی رضا کے لیے جو اللہ کی تقدیر اور اللہ کا فیصلہ ہوا, تھوڑی دیر کے لیے دین کی بات کرنا. مسلمان جب آپس میں دین کی بات کے لیے بیٹھ جاتے ہیں تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اِنَّ لِلَّهِ مَلَائِكَةً سَيَّاحِينَ, اللہ کریم کے کچھ ٹورسٹ قسم کے فرشتے ہیں جو اللہ کی زمین پر گھومتے پھرتے ہیں اور اس قسم کی مجالس کے ٹو میں لگے رہتے ہیں اگر ان کو کوئی ایک ملے, اور جب ایسی مجلس ان کو مل جاتی ہے وہ اپنے ساتھیوں کو کال کر دیتے ہیں کہ ہلمو آ جائیے, ہم نے ڈھونڈ پایا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ وہ اس محفل کو اپنے دائرہ میں لے لیتے ہیں, اور یہی مصداق امام ترمذی کی روایت شدہ حدیث کی, وہ حفتہم الملائکہ, کہ فرشتے ان کو اپنی جلوں میں یا اپنے دائرے میں لے لیتے ہیں. وغشیتہم الرحمہ, اور اللہ کی رحمت ان کو کور کر دیتی ہے. ونزلت علیہم السکینہ, اور ان پہ اطمینان قلبی کا نزول شروع ہو جاتا ہے, کیونکہ فرشتے یہ بالکل اس طرح ہیں, صرف آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. ہم تو الیکٹرانکس دور میں رہ رہے ہیں, بلکہ ہائی ٹیکنالوجی والے دور میں رہ رہے ہیں. آپ سگنلز کو تو جانتے ہیں, آپ یہاں پہ ٹیلی فون ڈائل کر دیتے ہیں دنیا کے اس دوسری جانب, چند سیکنڈز میں آپ کا لنک ہو جاتا ہے. اب یہ لنک ہوتا ہے کانسٹنٹ اور کنٹینیوس ڈسکنیکٹڈ, کیونکہ اگر ڈسکنیکٹ لنک ہے تو پھر تو بات ہی نہیں جائے گی. تو یہ ایک انویزیبل کنیکشن ہوتا ہے. تو یہ فرشتے بالکل سگنلز کی طرح ہے کہ آپ کا ربط بنا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ. اور چونکہ اللہ سبحانہ وتعالی یہ ساری کائنات کا خالق, انسان کو اشرف المخلوقات بنانے والا, جس کے لیے اللہ کریم نے ساری دنیا کو مسخر کر دیا ہے, وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ وَسَخَّرَ لَكُمُ الْفُلْكَ لِتَجْرِيَ فِي الْبَحْرِ بِأَمْرِهِ وَآتَاكُم مِّن كُلِّ مَا سَأَلْتُمُوهُ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا إِنَّ الْإِنسَانَ لَظَلُومٌ كَفَّارٌ. اللہ کریم فرماتے ہیں کہ میں نے آپ کے لیے سمندر اور شپس کو بھی مسخر کر دیا ہے, میں نے آپ کے لیے آسمان اور زمین کو بھی مسخر کر دیا ہے. سبق ملا ہے یہ معراج مصطفیٰ سے مجھے کہ عالم بشریت کے زد میں ہے گردوں. تبھی تو آپ لوگ ابھی کوشش کر رہے ہیں مارس پر جانے کے لیے,
पहुंच चुके थे, मून पर चले गए और मून पर पहुंच गए, क्योंकि ये सारी चीजें अल्लाह करीम ने इंसानों को मुसख़र कर दी हैं। तो काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गो, मजीद फरमाया हुआ आताकुम मिन कुल्ली मा सअलतुमूहु, जो भी आपका नीड है, जो भी आपकी जरूरत है, अल्लाह करीम ने प्रोवाइड कर दिया है इस दुनिया में। जिस तरह आप देखते हैं कि नित नई बीमारियां पैदा हो जाती हैं, तो डॉक्टर्स साहिबान और रिसर्चर्स वो तहकीक करने लग जाते हैं ताकि वो उसकी दवा तजवीज और ढूंढ लाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया وَأَنزَلَ اللَّهُ دَوَاءً أَوْ كَمَا قَالَ عَلَيْهِ الصَّلَاةُ وَالسَّلَامُ, जब अल्लाह किसी बीमारी को नाजिल कर देता है, पैदा फरमा देता है, तो उसके लिए अल्लाह करीम दवा भी पैदा फरमाते हैं। अलबत्ता ये डॉक्टर साहिबान या रिसर्चर्स ये लगे रहते हैं उसको ढूंढ पाने के लिए, वो है, मौजूद है, लेकिन गुमशुदा किस्म की चीज है। तो काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गो, अब ये तस्खीर व आताकुम मिन कुल्ली मा सअलतुमूहु, और अल्लाह करीम फरमाते हैं कि किया किया आप गिनती करोगे, वह इन तउद्दू निअमतल्लाह ला तुहसूहा, अगर आप अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहें, टोटली इम्पॉसिबल, ये नहीं कि मुश्किल है, नहीं, इश्काल में और आदम इम्कान में बहुत बड़ा फर्क है, ये गैर मुमकिन है, दैट इज टोटली इम्पॉसिबल। وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا, लेकिन पीछे अल्लाह करीम शिकायत कर देता है, हमको इसको कहते हैं सिलसिला शिकायत, तफसीरी नुकात में और उसूल तफसीर में सिलसिला शिकायत। तफसीर के लिए वो असलाफ ने सात सिलसिले जिक्र कर दिए हैं कि कुरान करीम में सात सिलसिले साथ साथ चलते हैं, तो एक उनमें है सिलसिला शिकायत कि अल्लाह कंप्लेंट करता रहता है। तो यहां भी अल्लाह ने कंप्लेंट कर दिया कि अजीब बात है, मेरी काते हो गाते किसी और को। तो फरमाया इन्नल इंसाना लज़लूमुन कफ्फार, इन्नल इंसाना लज़लूमुन कफ्फार। अब जलूम, हमारे मौली साहब कहते हैं कि ये सीगतुल मुबालगा है, वजन फ़ाउल, और कफ्फार वजन फ़ाउल भी एलेटिव एडजेक्टिव है, ये भी सीगतुल मुबालगा। ऐसा नहीं फरमाया कि इंसान जालिम है और काफिर है, फरमाया इंसान बहुत बड़ा जालिम और बहुत बड़ा काफिर है। अल्लाह करीम फरमाते इंसान बहुत बड़ा जालिम है और बहुत बड़ा काफिर है। अब जुल्म किया चीज है, ये जुल्म ये अमल की कोताही का नाम है, और कुफर किया चीज है, ये अकीदे की कोताही का नाम है। तो बहुत सारे इंसान ये अमल के कोताह होते हैं, और बहुत सारे वो अकीदे के कोताह होते हैं। अल्लाह करीम हमें दोनों से बचाए। आपको बात समझ में आ रही है? मौलाना साहब ने मुझे एक आयत के मुताल्लिक कह दिया, मैंने कहा कि उस पर अगर मैं बोलूं तो मेरे ख्याल में बहुत सारे साथियों के सर के ऊपर से वो चला जाएगा। तो एनी हाउ, काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, मैं अर्ज ये कर रहा था कि रास्ते में भी मौलाना साहब ने कहा कि जी क्या ख्याल है आपकी, आप बोलेंगे? मैंने कहा जो भी अल्लाह करीम ने इल्का कर दिया तो वही बोलूंगा। मैंने कहा मैं जहां भी जाता हूं मैं कभी सोचता नहीं कि मैंने क्या बोलना है। सही, सुबह जब पहुंचा तो अभी पहुंच गए, वहां पे मुफ्ती साहब का दर्स शुरू था, उसको ज्वाइन कर दिया। फिर उनसे हमने कहा कि आप कुछ कलिमात कह दें, तो चूंकि ये आयत मैंने वहां पढ़ ली, वैसे इर्तिजालन मेरे जहन में आ गया, तो मैंने कहा कि वहां तो कोई 10-12 मिनट मैंने बात की, तो मैंने कहा कि चलो उस कमी को यहां कुछ थोड़ा बहुत पूरा करने की कोशिश करें। और आयत भी ऐसी जो बच्चे बच्चे को उसकी पहचान है, बच्चे बच्चे को याद है, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूब अलैहिम वलज़्ज़ालीन। अब मैंने इब्तिदा से शुरू नहीं किया सूरतुल फातिहा कि अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन, क्योंकि इंसान में खुदगर्ज़ी तो है कि नहीं है? मैं पूछता हूं, इंसान में खुदगर्ज़ी है कि नहीं? तो मैंने भी खुदगर्ज़ी की कि सूरत तो सारे का सारा अल्लाह का कलाम है। सूरत सा अबू अली अर-रोज़बारी इल्म कलाम के बहुत बड़े आलिम हैं, एंड ही सेज फलम्मा रआ अज़्ज़ व जल्ला मिन इबादिही अल-क़स्र फी हम्दिही व तारीफिही अर्रफहुम व अल्लमहुम कैफ़ मा यहमदूना,
कि अल्लाह करीम को तो ये मालूम था कि चूंकि इंसान मुझे कमा हक कहू जानते नहीं है, हम जानते हैं अल्लाह को कमा हक कहू नहीं जानते, क्योंकि अगर किसी ने दावा किया, सारी दुनिया ने अगर दावा किया कि ओ फ्रॉम ए टू जी एंड फ्रॉम अलिफ टू या हम अल्लाह को पहचान लिया, तो आपने तो अल्लाह को लिमिटाइज कर दिया, उसको लिमिट्स लगा दिए है। और मुहिबुल्लाह बिहारी हमारी लॉजिक की बड़ी मशहूर किताब है, लेकिन बदकिस्मती से हमारे मदारिस ने सारे निसाब की कटौती कर दी इधर से उधर से, सही हम जरा शॉर्ट कट पे जाते हैं। तो मुहिबुल्लाह बिहारी की किताब बड़ी मशहूर किताब है, लॉजिक में कोर्स का हिस्सा था, उसको कहते हैं सुल्लमुल उलूम। मैंने कहा कि दारुल हक्कानिया में दर्श दारा था, तो मैंने कहा कि मुहिबुल्लाह बिहारी ने दो किताबें लिखी हैं और दोनों ऐसी लिखी हैं कि किसी को समझ ही नहीं आती, एक सुल्लमुल उलूम लॉजिक में और दूसरा जुरिसप्रूडेंस में है मुसल्लमुस सुबूत। तो मुसल्लमुस सुबूत इतनी मुख्तसर चंद पेजेस की किताब है, लेकिन पूरा साल लगता है उसको समझने में। और इसके शेख हैं मौलाना मुफ्ती रज़ा उल हक साहब, मेरे मखदूम ज़ादे हैं, मेरे शेख के बेटे हैं। तो मुसल्लमुस सुबूत हमें उसके वालिद साहब ने पढ़ा दिया था, उसके बड़े माहिर थे लॉजिक के, ये जुरिसप्रूडेंस के और उसूल फिका के। तो एनिहाउ मुहिबुल्लाह बिहारी ने अपनी किताब के खुतबे में लिखा है कि ला युहद्दु, अल्लाह के लिए हुदूद नहीं मुकर्रर किए जा सकते। सही, एक तो उसका मंतिकी माना है कि ला युहद्दु, जातियात पे उसकी तारीफ नहीं की जा सकती, क्योंकि जातियात की तारीफ आपने एनालिसिस करवाना होता है उस चीज की, तो तज्जिया तो हम अल्लाह का कर नहीं सकते, वो मुरक्कब नहीं तो तज्जिया क्या करेंगे उसका। तो एनिहाउ मैं अर्ज ये कर रहा था कि इहदिना अस्सिरातल मुस्तकीम सूरह अल फातिहा सारा अल्लाह का कलाम है सर। और शेख शेख मौलाना हुसैनी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि ये कुरान के लिए कल मतन है, ऐसा नहीं फरमाया कि कुरान का मतन है। सही, फिर तो वो बाकी शरह होता तो उसको कुरान ना कह सकते थे, वो कहते कि मतन की तरह है। अब मतन होता है टेक्स्ट, और टेक्स्ट वो जरा मुगलक और कॉम्प्लिकेटेड होता है, तो उसकी इंटरप्रिटेशन होती है, तो उसको हम कहते हैं शरह। और कभी कभार शरह भी बड़ी मुगलक होती है, तो उस पर शरह और शरह जिसको हम ज्यादातर हाशिया कहते रहते हैं कि ये शरह पर हाशिया है। सो एनीहाउ ये सूरतुल फातिहा ये कुरान करीम के लिए कल मतन मजामीन के एतबार से, क्योंकि कुरान करीम के बुनियादी मजामीन ये तीन है, बाकी इसके रिक्वायरमेंट्स हैं या इसके तकाजे हैं। और वो तीन मजामीन, एक है तौहीद और दूसरा है रिसालत और तीसरा है बास बादल मौत। तौहीद अल्लाह को एक मानना और एक जानना, रिसालत कि अल्लाह करीम ने इस नुक्ते को समझाने के लिए 1,24,000 अंबिया और पैगंबर भिजवा दिए, इन सब का कॉमन मोटो और इन सब की कॉमन दावत सिर्फ एक थी, ला इलाहा इल्लल्लाह वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन रसूल इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फाबुदून। मुशरिकीन मक्का ने जब ये एतराज कर दिया कि मोहम्मद जो बात करते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये जो बात करते हैं मा समिअना बिहाज़ा फिल मिल्लतिल आखिरा इन हाज़ा इल्ला इख्तिलाक, कि हमने कभी ये बात तारीख में तो नहीं सुनी कि अल्लाह एक है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये तो मोहम्मद पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अपनी गढ़ी हुई कोई चीज मालूम होती है, ये उसका वो कहते हैं ब्रेन चाइल्ड, ये उसका कोई ब्रेन चाइल्ड की किस्म की चीज है कि वो सोच रहा था एक बात जेन में आ गए उसको मोटो बना दिया, उसकी तरफ दावत दे रहा है मासर आना बेहाजा फिल मिल्लतिल आखिरा इन हाजा इल्ला इख्तिलाक, अल इख्तिलाक हुवा तखलीकु शेई मिन इंद नफ्सिह मिन गैर असलिन वला असास, के किसी चीज की बुनियाद न हो, किसी चीज की कोई सोर्स मालूम न हो, कोई बात आपने कर दी जिस तरह उर्दू में कहते हैं बेसरोपा किस्म की बात, तो इसको इख्तिलाक कहते हैं। सही, लेकिन टेक्निकल तर्जमा हम उसका कहते हैं, करते हैं फैब्रिकेशंस, कई फैब्रिकेशन है, या जिस तरह कुरान करीम में एक लफ्ज वो होता है इनहाजा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, असातीर मौली साहब कहते हैं कि ये उस्तूरा का जमा है, जिस तरह अकाजीब उकजूबा का जमा है, अकाजीब जमा है किस चीज का, सही उकजूबा का, तो असातीर जमा है उस्तूरा का। अब उस्तूरा तो सतर से है,
और 17 अस्तरों, ये तो है लकीर कैंचन, और 17 अस्तरों लाइन में लिखना, लेकिन टेक्निकल तर्जुमा उस्तूरा का होता है फिक्शन। तो ये खबीस कहते थे इन हज़ाला सातीरुल अव्वलीन, ये तो अफसाने हैं मोहम्मद ने बनाए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो मसमेअना बहाज़ा फिल मिल्लतिल आखिरा इन हाज़ा इल्ला इख्तिलाक, ये इसकी अपनी इख्तिरा है, ये इसकी अपनी ब्रेन चाइल्ड है, ये तसव्वुर उसने अपने तई बना दिया है। अल्लाह करीम ने फरमाते हैं झूठे झूठ बोलते हैं, ये बकवास करते हैं, इनको पता है, ये बकवास करते हैं, इनको पता है। وما ارسلنا من قبلك من رسول الا نوحي اليه انه لا اله الا انا فاعبدون, मैंने आपसे पहले कोई भी नबी नहीं भिजवाया बल्कि वो यही दावत दे रहा था कि ला इलाहा इल्ला। अल्लाह करीम फरमाते हैं لقد ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره, يا قوم اعبدوا الله ما لكم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره, ये ट्रांसलेशन है, ये तशरीह है ला इलाहा इल्लल्लाह की। और फरमाया वइला आदिन अखाम हुदा फकाल या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरो वइला समूद अखाम सालिहा फकाल या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरो वइला मदीन अखाम शुएबा फकाल या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरो। अल्लाह करीम फरमाते हैं कि हर एक नबी ने यही जुमला कह दिया, अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरो ला इलाहा इल्लल्लाह। तो फरमाया कि वमा अरसलना मिन क़ब्लिक मिन रसूल इल्ला नूही इलैहि अन्नहु ला इलाहा इल्ला अना फअबुदून, और ये जो कलिमा है ला इलाहा इल्लल्लाह, तो हम तो यहाँ अमेरिका में रहते हैं, अब सब ने सिटीजन ले लिया है, लिया है ना, जरा जोर से हाँ लिया है। तो वो जो मजिस्ट्रेट साहब आए थे और आप वहाँ ओथ लेने गए थे, प्लेज ऑफ अलीजेंस, सही आहद वफा, प्लेज ऑफ अलीजेंस आहद वफा, कभी कभार मुझसे कोई पूछता है सही कि जी हम यहां रहते हैं अगर ये काम न करें, मैंने कहा कि व्हाट द लॉ सेज, कानून क्या कहता है, तो कहता है कानून तो ये कहता है, मैंने कहा आप चीटिंग क्यों करते हैं फिर, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये कुरान सुन्नत, ये कानून नहीं है। यस आप, मुझे पता है कि आप बिदक गए, ये कुरान सुन्नत ये कानून नहीं है, ये सोर्स ऑफ लॉ है, ये कानून का माखज है, ये एक असल दे देता है, फुकहा लगे रहते हैं उससे कवानीन निकालते हैं, जिसको हम कहते हैं डिडक्शन, इस्तंबात या इज्तिहाद। सही, मैंने इस पर एक किताब लिखी है फिकह की तारीख और इर्तिका, वो आपने नहीं ली थी, वो एक मिली थी, अच्छा तो एनी हाउ फिकह की तारीख और इर्तिका, बल्कि अभी एक अरबी में लिख लिया वो उलमा के लिए, उसका नाम है बिदायतुल फुहूल फी इल्मिल उसूल, जूरिसप्रूडेंस में बिदायतुल फुहूल फी इल्मिल उसूल। सो ये कुरान और सुन्ना या कुरान और हदीस ये कानून नहीं है, ये माखज है कानून का। और वहां पे मैंने लिख लिया है कि शरई कवानीन के माखज हैं 10, कितने हैं 10। मौली साहब भी जरा अलर्ट हो गए कि हमने तो सारी किताबों में 4 ही पढ़े हैं। सही, जब खुतबे के बाद यह साहिब हुसामी या साहिब नूरुल अनवार या साहिब उसूल शाशी वो खुतबा पढ़ लेता है अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद कहते हैं वबादो फ़इन उसूल शरई अरबातुन, के इस खुतबे के बाद और अल्हम्दुलिल्लाह सलात अला रसूलिल्लाह के बाद मैं आपको बता देता हूँ कि शरई कानून के माखज 4 हैं, किताबुल्लाह व सुन्नत रसूलिही व इजमाउल उम्मा वल क़ियास। तो इसको हम कहते हैं प्राइमरी सोर्सेज ऑफ लॉ, क्या प्राइमरी सोर्सेज ऑफ लॉ, लेकिन दूसरे किस्म के उसको कहते हैं सेकेंडरी सोर्सेज ऑफ लॉ, जो जगह ब जगह उसूली फिका की किताबों में आपको आते हैं, तो उनमें होता है इस्तेसान, उसमें होता है इस्तेसलाह या मसालिख मुरसला, उसमें होता है इस्तेसहाबुल हाल, उसमें होता है आसारुस सहाबा, उसमें होता है शरीयत मन कबलना, और उसमें होता है उर्फ एंड आदत, कस्टम्स एंड कन्वेंशंस, क्योंकि कस्टम्स एंड कन्वेंशंस एज ए होल रिजेक्टेड नहीं है, शरीयत ने कस्टम्स और कन्वेंशंस उसको रिजेक्ट नहीं किया, क्योंकि इंसान जी अकल है, अब जी अकल हर जगह डंडा तो नहीं मारता, कभी कभार वो अकल की बात भी करता है। तो अकल की बात अगर है आम इंसान भी करें तो हम इसलिए उसे दुत्कारें कि हिंदू ने ये बात की है या किसी ईसाई ने की है या यहूदी ने की है, क्या वो इंसानी बिरादरी में आपके साथ शामिल नहीं है, आपके और उसके दरमियान कोई मुश्तरकात नहीं है, आपके और उसके दरमियान कॉमनैलिटीज नहीं है,
सही। अब डॉक्टर साहब यहां बैठे हैं, सही, तो डॉक्टर साहब दो दवाई तजवीज करते हैं, इसमें मुसलमानों ने कितनी रिसर्च की है और गैर मुस्लिमों ने कितनी की है। तो अगर हम ये कहें कि जी उनके साथ हमारी कॉमनलिटीज नहीं है, फिर तो आपने वैक्सीन नहीं लगाना। बदकिस्मती से हमारा मसला यह है कि हम मजहब वाले अभी तक साइंस के मुतालिक ना बलद हैं और साइंस वाले मजहब के मुतालिक ना बलद हैं, तो उनसे तो कोई गिला हमें नहीं है, क्योंकि उनका तो मैदान ही मुख्तलिफ है। उनका मैदान है मादा, उनका मैदान क्या है, मादा, मैटर, सही, फिजिकल वर्ल्ड, रूल्स ऑफ फिजिक्स, लॉज ऑफ फिजिक्स। और वो खुद कहते हैं कि वी हैव नथिंग टू डू विद स्पिरिट, वी हैव नथिंग टू डू विद गॉड, वी हैव नथिंग टू डू विद स्पिरिचुअलिटी एंड थिंग्स लाइक दैट, क्योंकि उसका मादे से कोई ताल्लुक नहीं, सही। और जब चीज स्पिरिचुअलिटी पे आ जाए तो फिर साइंस के जो टूल्स और एपरेटस हैं, जितने सारे आलात हैं, वो उसको जज कर सकते हैं। जरा जोर से, आप पता नहीं मुझसे नाराज हैं या क्या, आप नाराज तो नहीं हैं? नहीं, आपकी आवाज में सुनना चाहता हूं, आपकी आवाज मेरे कानों को बहुत अच्छी लगती है, सही है। ये नहीं, ये देखिए, ये कहना सुनना ये गाड़ी की तरह है, सही, और वन व्हीलिंग ये शरीयत में नाजायज है, कानून में भी नाजायज है, सही। तो एक पहिया मैं तो चलाता हूं, आपने भी दूसरे पहियों को जरा धक्का देना है, सही, और आपका पहिया बड़ा आसानी से है, बड़ी आसानी से है, सही। वो तो खुद पुल होगी, लेकिन आपने चलना तो है कम से कम, ब्रेक नहीं लगाना। तो मैं जब पूछूंगा तो आप कुछ हां ना से जवाब देंगे, जहां बात समझ आ जाती है तो हां कह दे, ना आए तो ना कह दे, तो मैं उसको रिपीट कर दूंगा, जरा उसको दूसरा कालिब और दूसरा रंग दे दूंगा, आसान बना दूंगा। ये बिल्कुल इस तरह है जिस तरह मैं आपसे कह दूं कि चाय पियोगे, तो अगर आपकी तबीयत चाहती है तो आप कहें हां, और नहीं चाहती, जरा जोर से। हमारे इलाके में एक रिवाज था, अभी तो वो मसले चले गए, लेकिन वो कल्चर का मसला था, कल्चर के, जब निकाह पढ़ाया जाता था तो खातून से प्रपोजल और ईजाब लेने के लिए एक बंदा चला जाता कि आप अपने नफ्स का इख्तियार इतने महर के बदले फलान को दे रही हैं, सही। तो कल्चर ये था कि जल्दी न कहो, ये बूढ़ियां जो होती थी ना, वो उन्हें कह देती कि जल्दी न कहो, बड़ी बेशर्मी की बात है। ये कल्चर था उस जमाने में, तो कभी घंटा भी लग जाता है, उस गरीब लड़की को मार भी पड़ती, सही। एक बार तो मैंने दो बूढ़ियों को हाथ से पकड़ के, क्योंकि खानदान वाले थे, मैंने उनको बाहर निकाल दिया। मैंने कहा कि आपने अपना वक्त गुजार दिया है, इस पर क्यों जिंदगी जीर्ण करना चाहते हैं, सही। तो एक घंटा कभी लग जाता। अब कल्चर ही का तकाजा था कि जितना वक्त वो लगाती तो कम से कम उसका आधा बुआए को भी लगाना चाहिए था, वरना फिर उसके दोस्त उसका मजाक उड़ाते थे, क्या बड़े बेगैरत आदमी है, देखिए उसने घंटा लगा दिया, आप एक मिनट में कह गए, आपको शर्म नहीं आती? ये एक गलत किस्म का कल्चर था, डॉक्टर साहब को मालूम है, सही, अभी भी है बाजौड़ में, कुछ कुछ इलाकों में है। तो एनी हाउ, एक जगह एक मोर साहब थे, वो सहारनपुर के फाजिल थे, उसके बेटे का निकाह था, तो मैंने कहा, पढ़ा रहा था, अब वो नौजवान के साथ, नौजवान लड़के थे, लड़की ने तो कुछ वक्त लगा दिया, जब मैं उससे कह रहा था कि ये फलाना जो फला मौली साहब की बेटी है और इस नाम पे उसकी कोई दूसरी बेटी नहीं, इतने मार के अवज निकाह सही शर्क मोहम्मदी के एहसास पर इन दो शाहिदेन के सामने आप कबूल कर चुके हैं, सही। तो वो इस तरह कर जाता क्योंकि उसके साथियों ने उसको के खबरदार अगर जल्दी कह दिया तो इस तरह। अब जो 10 मिनट 15 मिनट गुजर गए, मैंने कहा कि देखिए फला, मुझे देखिए, मैंने कहा देखिए, अगर मैं आपसे कह दूं कि रोटी खाओगे, तो अगर आप भूखे हैं तो कहें हां, और अगर आप भूखे नहीं तो कहें ना। मैंने कहा अगर आपकी चाहत है तो मैं जब पूछूं तो हां कहें, वरना ना कहें, लेकिन मसला खत्म कर दें, सही जवाब होना चाहिए जवाब। और मैंने कहा कि आप ना कहें तो बहुत ही अच्छी बात है, आपके छोटे भाई ने मुझे कह दिया कि मैं तैयार हूं, तो अभी मैंने प्रपोजल पेश नहीं की थी, उसने कहा हां हां कबूल कर दिया है, उसने कहा कि तो फंस जाऊंगा। तो एनी हाउ, काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, मैं अर्ज ये कर रहा था
کہ وَإِلَىٰ سَمُودَ آخَامْ صَالِحًا وَإِلَىٰ مَدْيَنَ آخَامْ شُعَيْبًا وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ. تو مجھے دیکھیے, میں نے کہا آپ نے پلیج آف الیجنس دے دیا ہے, یہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, یہ پلیج آف الیجنس دینا ہے اللہ کو کہ خداوندہ ہم عہد وفا کرتے ہیں, جو آپ کا فرمان ہو وہ مانیں گے, جو آپ کے رسول کا فرمان ہو وہ مانیں گے. صحیح ہے, اور عربی میں ایک مقول ہے کہ الکریم اذا وعد وفا, کردار والا آدمی, اخلاق و اقدار والا آدمی جب وہ وعدہ کر جاتا ہے, ہی آنر ہز اون ورڈز, ہی آنر ہز اون ٹنگ. اگر کوئی بندہ بات زبان سے کرے اور وہ اس کو توڑے ایک بار, دو بار, تین بار, پھر معاشرہ اس پہ اعتماد کرتا ہے ذرا؟ ہاں, پھر معاشرے میں لوگ کہتے ہیں اس آدمی کو کوئی پتہ نہیں لگتا, اس پہ اعتماد نہیں کرنا. صحیح, یہ معاشرے میں انسانوں کے ساتھ اگر اس نے بات کو توڑ دیا, تو جب اللہ کے ساتھ ہم بار بار اس پلیج آف الیجنس کو توڑتے ہیں, ذرا سوچنا ہے. تو پلیج آف الیجنس لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. اب ایک بہت بڑے عالم گزرے ہیں, ہے تو وہ ذرا اعتزال پہ متہم, لیکن چاہے معتزلہ ہوں, خوارج ہوں, مرجعہ ہوں, جہمیہ ہو, تدریب میں امام سیوطی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ امام بخاری کی کتاب میں ایسے علماء اور روات کی تعداد وہ 40 سے زیادہ ہے, جو یا جہمیہ ہیں, یا قدریہ ہیں, یا معتزلہ ہیں, یا خوارج ہیں. اور امام بخاری جیسے اتھینٹک اتھارٹی ان علماء سے روایت کرتا ہے, تو پتہ لگ گیا کہ مسائل کا اختلاف ایک جانب, لیکن اس کی علمی شان, ان کی علمی شان وہ دوسری ہے. یہ تو ہم ہیں جو ایک مسئلے پر آدمی کو فوراً جہنمی بنا دیتے ہیں کہ بھائی اس کو دکیلو جہنم میں. ارے خدا کے بندے, یہ کیا کر رہے ہو؟ تو قابل احترام بھائی اور بزرگوں, میں عرض یہ کر رہا تھا کہ اس کا نام ہے وہاب بن منبہ, لیکن عجیب بات ہے, وہ ایک جانب اعتزال پر متہم, دوسری جانب صوفی بھی ہیں. حالانکہ اعتزال اور تصوف کا کیا تعلق ہوتا ہے, وہ تو عقلیت پسند ہوتے ہیں. تو قابل احترام بھائی, لیکن ہے بہت بڑے عالم وہاب بن منبہ. تو اس سے پوچھا گیا کہ شیخ, الیست کلمۃ لا الہ الا اللہ مفتاح الجنۃ, کیا لا الہ الا اللہ والا کلمہ یہ جنت کی کنجی نہیں ہے؟ اس سے جنت کا دروازہ نہیں کھولتا؟ الیست کلمۃ لا الہ الا اللہ مفتاح الجنۃ. بڑے ذکی اور زیرک آدمی تھے, تو اس نے یہ نہیں کہا کہ ہاں یا نہ, کیونکہ بات تو صحیح ہے, یہی جنت کی کنجی ہے. ہم جب جنت کا دروازہ کھولیں گے تو کس چیز سے کھولیں گے؟ بتائیں نا, لا الہ الا اللہ سے, یہی کنجی ہے. الیست کلمۃ لا الہ الا اللہ مفتاح الجنہ. طارق ابن منبہ نے اس نے جواب میں کہہ دیا کہ ما من مفتاح الا ولہ اسنان, آپ نے کہیں ایسی چابی دیکھی جس کے دندانے نہ ہو اور اس سے تالا کھولتا ہو؟ اگر بغیر دندانوں کی چابی سے تالا کھولتا ہے تو وہ تالا تالا ہی نہیں ہے. اب آپ کہیں گے کہ ہم تو الیکٹرانک کے دور میں رہ رہے ہیں, ابھی تو اس طرح کرنا ہے. انویزبل دندانے وہاں بھی ہیں, غیر مرئی نظر نہ آنے والے دندانے وہاں بھی ہے, تبھی تو وہ کھولتا ہے, ورنہ آپ کسی دوسرے ڈیوائس کو پش کریں کہ وہ اس تالے کو کھول, کیونکہ اس میں وہی دندانے نہیں جو اس کے ساتھ کمپلائی کرتے ہیں. تو قابل احترام بھائی اور بزرگوں, اس نے کہا کہ ایمان میں مفتاح الا ولہ اسنان, یہ کنجی ہے لیکن اس کو دندانے لگانے ہیں. تو نے کہا ما اسنان ہوا, اس کے دندانے کیا ہے؟ تو فرمایا الاعمال الصالحہ, اعمال صالحہ یہ اس کے دندانے. آپ دیکھیں قرآن کریم میں اللہ کریم بیسیوں مقامات پہ جہاں پہ ایمان کا تذکرہ فرماتے تو فرماتے آمنوا وعملوا الصالحات, آمنوا کہیں وعملوا الصالحات, یعنی آمنوا اس طرح نہیں کہتے, بہت کم ہی کہا ہوگا جہاں وعملوا الصالحات کا ذکر نہیں, آمنوا وعملوا الصالحات. تو میں نے ساتھیوں سے درس میں کہہ دیا کہ یہ وعملوا الصالحات یہ اللہ بار بار ذکر کرتا ہے ایمان کے ساتھ, کیوں؟ دو وجہ سے. نمبر ایک, دیز آر دی ریکوائرمنٹس آف یور ایمان, یہ شہادت گہ الفت میں قدم رکھنا ہے. لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا, یہ تو ایسی بات نہیں کہ آپ نے کلمہ کہہ دیا لا الہ الا اللہ, آپ سب شادیاں کر چکے ہیں. صحیح ہے, کر چکے ہیں نہیں؟ یہ میں آپ کی شادیاں نہیں کرواتا, وہ صرف یہ کنفرم کرتا ہوں کہ آپ لوگ شادیاں کر چکے ہیں.
सही, तो शादियां कर चुके हैं, तो जब मौली साहब या कोई आलिम साहब या कोई इमाम साहब आपका निकाह पढ़ा रहा था तो आपसे तो सिर्फ एक बात ही दे दी कि ये फलाना जो फलां की बेटी इतने मार के बदले निकाह सही शरी मोहम्मदी के एहसास पर आपने कबूल किया है, तो आपने कहा कबूल किया है, सही है। अब जब आपने ये एक जुमला कह दिया कि कबूल किया है, तो घर भी आपने प्रोवाइड करना है, कार भी प्रोवाइड करना है, कपड़े भी प्रोवाइड करने हैं, ज्वेलरी भी खरीदनी है, फूड भी खरीदना है, मेडिकल इंश्योरेंस भी लेके देना है, बहुत सारी चीज़ें। अगर वो डिमांड करेगी उसके बाद कि मुझे ये दे दे, घर दे दे, मुझे कार दे दे, फूड लाएं, कास्को पे चले जाएं, खुला जगह ड्रेस लाएं, बनियान चाहिए, शूज चाहिए, और आप दौड़ के मस्जिद में आ गए चीखते हुए कि मौली साहब ये क्या मुसीबत है, मैंने तो सिर्फ बीवी को कबूल कर दिया था, इन चीज़ों का तो वहाँ कोई तस्करा नहीं हुआ था, अब वो तो ये डिमांड कर रही है, तो आपको फिर सेनेटोरियम ले जाना चाहिए या नहीं, नफ्सियाती इलाज कि भाई आदमी साइकिक हो गया। डॉक्टर साहब यही है ना, हम उसे कहेंगे कि अरे भाई आपने जो ये एक लड़की को कबूल कर दिए, सारी चीजें उसके साथ ऐसे बेलगा आती है, ये बैग पैक है, तो बैग पैक में ही सारी चीजें बंद हैं। यही मसला है कलमे का, आपको समझाने के लिए कह रहा हूं कि जब आपने कहा कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, तो आपने कह दिया मौलिया साहब रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि हजरत ये मेहनत जो आपने शुरू की है, तो उसने कही उसने कही कलमे की मेहनत है, ये क्या है जरा जोर से, ये कलमे की मेहनत है। हमारे मौलवी साहब देख वो साल लगा के आए, उसने कहा कि मौलवी इलियास साहब ने किया अजीब कलमे की मेहनत, एक साल हमारा बेड़ा गर्क कर दिया कलमे की मेहनत पे, सही, क्यों अफ्रीका में उसकी तश्कील हो गई थी, तो अफ्रीका में तो मुश्किलात भी होते हैं, सही। तो एने हाँ मौलवी इलियास साहब रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि कलमे की मेहनत है जी, मुख्तसरन आप बता सकते हैं कि कलमे का तकाजा किया है, तो फरमाए दो ही जुमले हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह मकसद जिंदगी और मोहम्मद रसूलुल्लाह तर्ज जिंदगी, ला इलाहा इल्लल्लाह मकसद जिंदगी के जिंदगी का मकसद क्या है, ये एक बात अगर समझ में आ गई, और इस तरह कहते हुए मौलाना यासर रहमतुल्लाह अलैह असल में कुरान करीम की आयत का मफहूम बयान कर रहे थे कि वमा खलकतुल जिन्न वल इंस इल्ला लियाबुदून, के इन सुजिन को मैंने बंदगी के लिए पैदा कर, अब बंदगी क्या चीज है, तो बंदगी ये नहीं कि भाई सुबह से शुरू हो के बस नफल पढ़ते रहें, सही, और सिर्फ ईदेन पे या ईदेन के मुहर्रम दिनों में रोजा न रखें बाकी साल भर रोजा रखें, सही, और उमरे से आके हज पे चले जाएं और हज से, ये सही है, ये बंदगी है। लेकिन इमाम वलीउल्लाह रहमतुल्लाह अलैह उसकी तशरीहात की नजर में वो फरमाते बंदगी नाम है इसका इताअत हक और खिदमत खल्क, बंदगी और इबादत किस चीज का नाम है, इताअत हक अल्लाह की फरमान बरदारी और खिदमत खल्क अल्लाह की मखलूक की खिदमत करना। अब मखलूक से मुराद इंसान नहीं है, बग्स जो होते हैं उनकी खिदमत करना आपकी जिम्मेदारी है, बर्ड्स जो होते हैं उनकी खिदमत करना आपकी जिम्मेदारी है, प्लांट्स और ट्रीज जो होते हैं उनकी खिदमत, क्योंकि दुनिया तो इकोसिस्टम पर मबनी है, सही, इकोसिस्टम का आप बेड़ा गर्क कर दोगे तो आप भी जिंदा नहीं रहे नहीं रहोगे फिर, बल्कि मैंने तो कहा कि सबसे बड़ी खिदमत करनी है अर्थ वॉर्म की, अर्थ वॉर्म जाते हैं जो सिप्ट टैंक में होते हैं जहां पे फुजला जाता है, अगर अर्थ टैंक में या फुजला खाने के लिए फुजले ही से वो वॉर्म्स और कीड़े पैदा ना होते तो हम तो दुनिया में फिर घूम फिर ना सकते थे, सारी दुनिया तो हमारे फुजले से भरी हुई होती, कितनी मेहरबानी है अल्लाह ताला की कि उसी से पैदा करते हैं, वो खाते रहते हैं उसी में मरते हैं फिर पैदा हो जाते हैं। तो काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, बातें आपको जहन में आ रही है नहीं, जरा जोर से, मैं मौली तो नहीं एक तालिब इल्म हूं लेकिन जरा डिफरेंट किस्म का हूं, सही, डिफरेंट किस्म का, मैं ये सीधी सीधे बातें करता रहता हूं क्योंकि हमारे बुजुर्ग फरमाते हैं कि अगर आप आवाम के सामने ज्यादा इल्मी और दकीक बातें करते हैं तो इब्ने मसूद की रिवायत के मुताबिक فَإِنَّكَ قَدْ أَفْتَنْتَهُمْ आप उसे फितने में डालेंगे, क्योंकि उनको समझ नहीं आएगी तो फितने में डालोगे। मैं कभी कभार उसकी मिसाल देता हूं, अभी तो नहीं, अभी तो टेक्नोलॉजी हर जगह पहुंच गई, हिल टॉप पे पहुंच गई, सारा में पहुंच गई, जहां भी है सही, चरवाहा भी सारा में होता है तो उसके पास होता है कि नहीं होता, सही, वो भी देखता रहता है,
सही, काश्तकार वो अपने गोड़ी करता रहता है तो उसके पास भी जेब में होता है, टंग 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 उठा देता है सही, और सस्ताने के लिए वो आके साय में बैठ जाता है तो शुरू कर देता है सही। लेकिन एक जमाना था जब ये चीजें देहात में दूर दराज इलाकों में ना होती थी, तो मैंने कहा कि उस वक्त अगर आप हमारे इलाके में किसी दूर दराज इलाके में चले जाते और वहां पे लोगों को कंप्यूटर वाली जुबान में बात कर दे सही, तो वो एक दूसरे को देखते मौली साहब का दिमाग अमरीका में चला गया है। अगर आप उन्हें कह देते हैं कि देखिए वहां दीवार बोलता है, वहां दरवाजा बोलता है, वहां कार भी बोलता है कि द की इज इन द इग्निशन, द की इज इन द इग्निशन, योर डोर ऑन लेफ्ट साइड इज ओपन, यस आर नॉट, फास्टन योर सीट बेल्ट सही। तो आप कहेंगे कि भाई वहां पे लोहा बात करता है, प्लास्टिक बात करता है सही, दीवार बात करता है, दरवाजा बात करता है, तो वो कहेंगे चला गया है भाई दिमाग, इसलिए कि उनके अप्रोच और अकली रसाई से मावरा है। तो इब्न मसूद रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि अकल से मावरा बात आवाम के सामने करेंगे आप उनको फितने में डालेंगे, और फरमाया कि उलमा के सामने फलसफियाना बात करोगे तो अपने आप को फितने में डालोगे, क्योंकि वो फिर आप पे फतवा लगाए कि मौली साहब गुमराह हो गया है, क्योंकि फलसफा उनके अप्रोच की बात नहीं होती सही। और मैं बुनियादी तौर पर फलसफे के तालिब में फलसफियाना बातें करता हूं, लेकिन जब फलसफे बैठे रहते हैं तो इन हाउ काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, मैं अर्ज ये कर रहा था कि अलैहिस्सलाम कलिमतुल्ला इलाहा इल्लल्लाह मिफ्ताहुल जन्ना खलौमा मिन मिफ्ताह इल्ला वलौ अस्नान قالوا وما اسنانها قال الاعمال الصالحه। तो अमल सालिहा नंबर एक, ये ईमान का तकाजा है, जब आप मोमिन बन गए हैं तो इसके तकाजे पूरे करने हैं, मामूरात पर अमल करना है, मनहियात से रुकना है, मामूरात पे अमल करना है, मनहियात से रुकना है, मामूरात पर अमल नहीं करोगे या ज्यादा करोगे तो इसका, क्योंकि कभी कभार हम जरा एक्सट्रीमिस्ट हो जाते हैं, जिस काम में जितना आगे जाना होता है उससे ज्यादा आगे बढ़ जाते हैं सही, मुस्तहब को सुन्नत बना देते हैं, सुन्नत को वाजिब बना देते हैं, वाजिब को फर्ज और फर्ज को कुफर और इस्लाम का मसला बना देते हैं। तो इसको उलमाए उसूल फिका एतदा कहते हैं कि क्या है, वला तअतदु इन्नल्लाह ला युहिब्बुल मुअतदीन। देखिए जिहाद कितनी अहम चीज है शरीयत में, देखिए नहीं है, आप भी डर के मारे नहीं कहते कुछ नहीं होगा सही, फ्रीडम ऑफ स्पीच, व्हाट इज इट, फ्रीडम ऑफ स्पीच। अब मैंने आपको क्लाशनकोप या AK-47 तो नहीं तमाना कि ये ले लो लोगों को मारो, क्योंकि मैंने एक किताब लिखी है अरबी में भी और उर्दू में भी और इंग्लिश में भी, यानी तीनों जबानों में मुख्तलिफ पैराए में लिखा है कि जिहाद व्हाट व्हाई एंड व्हेन, जिहाद व्हाट व्हाई एंड एंड व्हेन, और अरबी में लिखे अल जिहाद लिमाजा व कैफ व मता, अल जिहाद लिमाजा व कैफ व मता, और उर्दू में लिखा कि जिहाद किया क्यों कैसे। तीन सवालों का जवाब है कि जिहाद क्या है, नंबर दो क्यों है, और जब है तो कैसे है। मैंने साथियों को मुख्तसरन कह दिया कि किताब का हासिल ये है कि जिहाद शुरू करने के लिए बहुत कड़ी शरायत हैं, बहुत कड़ी शरायत। ऐसा तो नहीं है, किसी जमाने में आप भी जब फिल्में देखा करते थे, हम भी कॉलेज में होते थे फिल्में देखा करते थे, अभी तो हर बंदा अपने तई देखा करता है सही। ये इस चीज ने तो बेड़ा गर्क कर दिया इंसानियत का, बच्चा अकेले बैठे रहते हैं, बूढ़ा वो भी अकेले, इसलिए मैंने ये शैतान अभी तक लिया नहीं और इरादा भी नहीं। अगर कोई ज्यादा मुश्किल नहीं हुई, उम्रे पर जा रहा था, तारिक जान भी साथ थे, फैमिली भी साथ थी, तो वहाँ पे ये शर्त थी कि आपका पर्सनल फोन होना चाहिए, तवाफ के लिए भी टाइम लेना होगा, रियाजुल जन्ना के लिए भी टाइम लेना होगा वगैरह। मैंने इससे कह दिया कि मैंने तो ये चीज़ अपने करीब नहीं आने देना सही। तो इन लोगों ने एहतमाम कर दिया, ये मेरे लिए वो कोई रिक्वेस्ट कर देते और फिर सही। तो किसी ने कहा ये हराम है, मैंने कहा मैं हराम की बात नहीं कर रहा, मैंने कहा मैं मुसीबत में अपने आप को नहीं पनसाना चाहता सही। मैंने कहा फिर तो दिन भर बैठा रहूंगा और
क्योंकि आपने देखा है कि मौली साहिबान उन्होंने अपने लिए एक कमरा मुख्तस कर दिया है, थिएटर बना दिया है, खाली दीवारों को बैठा रहता है और बयान करता रहता है। इस तरह है कि नहीं है? कहे ना। मैंने कहा यार ये क्या ड्रामे हैं। अल्लाह ताला रहम फरमाए। मैं हैरत हूं कि दुनिया क्या से क्या हो जाएगी, बार तकदीर। मैं अर्ज ये कर रहा था कि क्या कह रहा था आप लोग भी भूल गए, तो जिहाद की बात। जज़ाकअल्लाह। नहीं तो मैं फिर भी आऊंगा क्योंकि आप सीखने वाले लोग हैं। सही, आपको बात समझ आती है और आप याद रखते हैं। तो जिहाद, मैंने कहा इसके शुरू करने के लिए बहुत कड़ी शरायत है, लेकिन जब शुरू हो जाए तो फिर स्टॉप करने के लिए भी कड़ी शरायत है। सही, जिस तरह शादी करना भी मुश्किल काम है, लेकिन शादी से जान छुड़ाना ये भी बहुत मुश्किल काम है। वो पाकिस्तान में एक टीवी एंकर थे, उसका नाम था मुस्तनसर हुसैन तारड़। सही, उसने एक अफसाना लिखा है, तो उस अफसाने में उसने लिखा है कि शादी एक ऐसा किला है, कि हर नौजवान चाहता है कि दरवाजा नजर आए ताकि मैं अंदर चला जाऊं। सही, लेकिन उसने कहा कि जो बदबख्त अंदर गए हुए और वो निकलने का रास्ता ढूंढ रहे हैं। तो जिहाद में दाखिल होना भी बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन जब एक बार शरीयत के तकाजों के मुताबिक शुरू हो गया तो फिर वहां से निकलना भी बड़ा मुश्किल काम है। तो काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, मैं अर्जी, बल्कि मैं अभी वहां मौली साहब को लतीफा सुना रहा था कि ये तुलबाए इल्मी दीन बड़े नेक लोग होते हैं, तभी तो इल्मी दीन का हुसूल करते हैं, तभी तो दुनिया की लज्जात को भाई भाई कह के। सही, वहां मदरसे में, हमारे जमाने में तो मदरसे नहीं थे, हमारे जमाने में तो एक ही मदरसा था पूरे इलाके में, दारुल हक खानी है, लेकिन हम तो दुरूस में पढ़ा करते थे अपने मशाइख के साथ मसाजिद में रह के, और वहाँ पे मोहल्ले के लोग रोटियाँ जमा करके हमें खिलाते थे और हम पढ़ते रहते थे। सही, और ये हमारे असबाक शुरू हो जाते थे तहज्जुद की वक्त से। किस वक्त से? क्योंकि एक किताब में एक तालिबे इल्म है, दूसरी किताब में दो तालिबे इल्म, फिर एक किताब में एक तालिबे इल्म है, तो हमारे मशाइख ये तहज्जुद की वक्त से शुरू करते थे, दरमियान में नमाज काने या कुछ थोड़े से आराम के लिए वक्फा करके इशा तक ये सिलसिला चलता रहता था, उसमें कोई ऑफ टाइम ना होता था। तो एनी हाउ, मैं अर्ज कर रहा था कि जिहाद शुरू करने के लिए कड़ी शरायत और जिहाद खत्म करने के लिए भी कड़ी शरायत। तो दारुल हक्कानिया जो हमारा मादर इल्मी है, जिसको उम्मुल मदारिस कहते हैं पाकिस्तान में, मौलाना क़ारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह होते हैं दारुल उलूम देवबंद, वो आए हमें हदीस पढ़ाने, तो वहाँ पे उसने कहा कि ये दारुल उलूम हक्कानिया ये दारुल उलूम देवबंद सानी है। सही, तो पाकिस्तान में वो मदरसा मशहूर है उम्मुल मदारिस, कि ये सारी मदारिस की सही माँ है, और हमारे शेख रहमतुल्लाह अलैह हज़रत शेखुल हदीस मौलाना अब्दुल हक साहब रहमतुल्लाह अलैह उसको पूरा पाकिस्तान बाबा मदारिस कहते थे, क्योंकि वो दारुल उलूम देवबंद में पढ़ाते थे, लेकिन पार्टीशन हो गई, पार्टीशन के बाद वो वापस न जा सके, तो यहाँ पे रहे हजरत मदनी रहमतुल्लाह अलैह के हुक्म के मुताबिक और मदरसा शुरू कर दिया। बाद में तो मदरसे बनते रहे, अभी तो हर कूचे में और हर गली में मदरसा है, लेकिन उस जमाने में तो दारुल उलूम हक्कानिया जब मैं जाता हूँ वहाँ तो हजारों तुलबा होते हैं, दौरे हदीस में 1600-1800 तालिब इल्म होते हैं। सो जस्ट थिंक अबाउट अदर कोर्सेज एंड अदर क्लासेस, तो वहाँ तो हजारों तालिब इल्म होते हैं। तो जब मैं तारिक जान भी साथ था, तो वहां जब दर्श देने जा रहा था तो खैर उलमा तुलबा ने एक हल्का सा बना दिया था, क्योंकि ये दीन के तालिब इल्म ये बड़े खुशफहम होते हैं, इनको हर एक मौलवी जिब्रील अमीन का कजन मालूम होता है। सही, और मैंने उन्हें दर्स में भी कह दिया कि ये और दीन के तालिब इल्म ये सारे अवलिया हैं। दीन के तालिब इल्म कहें ये सारे मैंने कहा वली की शनाख्त किया है या वली की डेफिनेशन किया है, मैंने कहा वली वो होता है जो दीन के साथ लगा रहता है और दुनिया के कुत्ते ने उसको काटा ना हो। तो मैंने कहा तालिब इल्म इस किस्म के हैं, ये दीन के साथ लगे रहते हैं, दीनी तालीम हासिल करते हैं, दुनिया के कुत्ते ने अभी तक उसको
काटा नहीं, सही। और फिर मैंने बतौर लतीफ़ा कह दिया, उलमा सारे बैठे थे तो मैंने ज़रा उनको देख के, ज़रा उनको देख के और स्माइलिंग फेस देखे ताकि वो अफेंड ना हो जाए, और मैंने कहा कि मौलियों में वली मैं ढूंढ रहा हूँ लेकिन अभी तक मिला नहीं। और फिर मैंने उनको नुस्खा बता दिया, मैंने कहा कि देखिए आम मुसलमान, क्योंकि बहुत सारे आम लोग भी आए थे, मैंने कहा कि आम मुसलमान ये अवलिया बन सकते हैं, बहुत आसान तरीका है। तो लोग अलर्ट हो गए, क्या भी कोई अमेरिकन नुस्खा में मिल रहा है, क्योंकि अमेरिकन की हर चीज तो स्टैंडर्ड है ना, अमेरिकन की हर चीज स्टैंडर्ड है। तो मैंने कहा कि ये आम लोग ये अवलिया बन सकते हैं। मैंने कहा बस दो काम करने हैं, नंबर एक फराइज और वाजिबात में कोताही नहीं करनी, और नंबर दो हराम कमाने से अपने आप को बचाना है। बस ये दो काम करें आप अवलिया बन गए। और मैंने कहा कि ये उलमा भी अवलिया बन सकते हैं, ये भी दो काम करें। तो उलमा भी अलर्ट हो गए। मैंने कहा एक आप लोग अर्श पे बैठे रहते हैं, जरा फर्श पर नीचे आ जाएं, अर्श से उतरकर फर्श पर नीचे आ जाएं। मैंने कहा एक बात ये, और मैंने कहा ये दुनिया की हिर्स जो आपको लगी हुई है, मैंने कहा आपका और आम आदमी का फर्क क्या होना चाहिए कि आपको दुनिया की हिर्स नहीं, उसको दुनिया का हिर्स है। आपको क्यों नहीं, इसलिए कि आपने कुरान सुन्नत को समझ लिया है। तो अगर कुरान सुन्नत ने अभी तक आपका ये जहन नहीं बनाया कि मैंने भी कोई प्लाजा बनाना है, मैंने भी कोई बैंक बैलेंस बनाना है, तो आपने उसमें फर्क किया है, बल्कि वो तो कामयाब है, आप नाकाम है, क्योंकि उसका तो वो फील्ड है लेकिन ये तो आपका मैदान नहीं। आप तो अपने मैदान को छोड़कर बल्कि अपने मैदान को उसका खादिम बना दिया है। तो काबिल एतराब भाई और बुजुर्गो, बाद में जब दर्स हो गया और जब निकल रहे थे तो वो तुलबा ने एक हल्ला बोल दिया, क्योंकि वह तुलबा का ये ख्याल होता है कि इस मौली साहब के साथ हाथ मिला के जन्नत की टिकट, सही। और कोई ये मेरे पगड़ी का शमला इस तरह करता है, किसी तालिब इल्म ने मुझे हाथ लगा दिया, दूसरे ने उसको चूम लिया, तो मैं खड़ा हो गया। मैंने कहा देखो, मैंने हजर अस्वद हूँ रुकनिया मानी, तकबील हजर अस्वद का और इस्तलाम होता है रुकनिया मानी का, ये आपने किया, मेरी तकबील और इस्तलाम शुरू कर दिए। तो किसी तालिब इल्म ने नारा लगाया कि नहीं जी वो नहीं, अब बड़े आलिम है। मैंने कहा कि मुझे अभी तक ये पता नहीं कि मैं आलिम भी हूँ, बड़ा तो बहुत बड़ी बात है। मैंने कहा अभी तक तालिब इल्म और खुदावन ताला मुझे मरते दम तक तालिब इल्म ही रखे, मैंने मौली नहीं बनना, सही। मैंने कहा मैंने तालिब इल्म रहना है, सही। तो किसी ने कहा कि ये क्यों जी, आप आलिम क्यों नहीं बनते, मौलवी तालिब इल्म रहना चाहते हैं। मैंने कहा कि मौलवी के मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जमानत नहीं दी, लेकिन तालिब इल्म के मुतालिक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मन सलका तरीकन यल्तमिसु फीहि इल्मन सहलल्लाहु लहु बिही तरीकन इलल जन्ना, जो आदमी ऐसे रास्ते पर जा रहा है जहां पे वो इल्म ढूंढ रहा है तो वो अगर वफात पा गया तो सीधा जन्नत में जाएगा। तो मैंने कही तालिब इल्म के लिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, तो मैं तालिब इल्म रहना चाहता हूँ, सही। तो फिर उन्होंने कहा कि नहीं जी हम बरकत के लिए ऐसा करते हैं। मैंने कहा ये आपको किस कमबख्त ने कह दिया है कि अब मौलवी रहेगा अमरीका में उसमें बरकत होगी। मैंने कहा अमरीका के मौलवी में कोई बरकत नहीं होती, सही। तो खैर भारत भी वो तो कर रहे थे, तो फिर मैंने वो लतीफ़ा सुना दिया। मैंने कहा दारुल हक्कानिया भी अफगानिस्तान है, अंदर आना आसान होता है, निकलना बड़ा मुश्किल होता है। अफगानिस्तान जो भी गया तो जाके पंस जाता है, सही। हालांकि आते वक्त हम किसी को कुछ नहीं कहते, हम कहते हैं आ जाए, सही, मोस्ट एंड मोस्ट वेलकम, सही। तो फिर वो इधर उधर वो हीले बहाने करके लोगों से मिल रहा, यार निकलने का कोई रास्ता निकालो, सही। तो मैंने कही दारुल हक्कानिया भी, ये भी अफगानिस्तान है, अंदर आने का रास्ता बड़ा आसान है, बाहर निकलने का रास्ता। और सादी शेराजी ने अपने गुलिस्तान में एक अरबी का जुमला कह दिया कि कद्दिमुल खुरूज क़ब्ल अल वुलूज, जहां पे भी आप दाखिल होते हैं सबसे पहले निकलने का रास्ता ढूंढो, कि अगर मैं अंदर गया तो पंस ना जाऊं, मैं अंदर गया तो पंस ना जाऊं। हमारे शेख रहमतुल्लाह अलैह कभी कभार हम कभी जाते हैं कहीं जगह बयान करने, तो शेख रहमतुल्लाह जहाँ पे हमको रात वो सुलाने देते तो शेख पूछते कि उनसे पूछो कि पेशाब वगैरह की जगह कहाँ है। तो मैंने एक बार कहा कि हज़रत आपने कभी, क्योंकि कई बार ऐसा हुआ कि हमें खाना नहीं मिला, लेकिन आपने
कभी नहीं कहा कि भाई खाना के कहाँ मिलेगा, कब मिलेगा, ये फला फला, लेकिन हर बार आप, उसने कहा खाने के बगैर तो आदमी 10-15 दिन जिंदा रह सकता है, लेकिन वो तकाजा पैदा हो जाए तो फिर आप पट जाओगे। सही, तो उसने कहा वो निकालने का पता सबसे पहले करना है, अंदर करने का कोई जरूरत नहीं है। तो एनी हाउ, काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, मैं अर्ज ये कर रहा था कि इन लजीना आमनू वअमिलुस सालिहात, कि ये रिक्वायरमेंट्स है ईमान के आमाल सालिहा होने हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में फरमाया, मा नहैतुकुम अन्हु फंतहु वमा अमरतुकुम बिही फअतु मिन्हु मस्तताअतु। दीन दो चीजों का नाम है, हमारे पुश्तों में हमारे बुजुर्ग और बूढ़े कहते थे कि मैं दीन को समझ गया हूं, हम सीधा सा किसान कि मैं दीन को समझ चुका हूं। तो हम पूछते कि बाबा आप क्या समझ चुके हो दीन को, आप तो दिन भर हल चलाते रहते हो। उसने कहा दीन की मुझे समझ आई है तो पुश्तों में कह रहता कि दीन का माना यह चकवा मकवा, करो और ना करो। दीन का खुलासा क्या है, करो और ना करो, मीन के अच्छा काम करो बुरा काम ना करो। उसने कहा बस ये दीन का खुलासा ही समझ मुझे आ गई कि करो ना करो। मैंने कहा बाबा आप तो कमाल के आदमी है। उसने कहा ये बूढ़ों से सुना है, ये बुजुर्गों से सुना था। तो फिर मैंने एक हदीस सुनाई, एक हदीस पाक में आया, अब तक ये तो नहीं है नहीं। अच्छा मैंने भी बस नहीं करना सही सही, क्योंकि मुझे सामीन चाहिए होते हैं। जब यहाँ के उलमा हजरात ने दावत दे दी खत्म बुखारी के लिए, तो मैंने तारिक जान से कहा कि उनसे कह दें कि दो चार जगह और भी कोई दर्स का इंतज़ाम हो जाए, सही मुसलमान हैं उनका कोई फ़ायदा हो जाए, उनका न हो कम से कम हमारा तो हो जाएगा, कोई जिम्मेदारी तो हम खुदा से कहेंगे कि हमने वहाँ बात की थी। सही, खुदा से कहेंगे कि वहाँ जाके हमने बात की थी, कुरान की बात की थी, हदीस की बात की थी। तो हदीस शरीफ में आया एक बद्दू आया, बद्दू होता है सहराई आदमी, आज के मॉडर्न टेक्नोलॉजी में तो कोई सीधा साधा रहा नहीं, मैंने आपको बता दिया कि हिल टॉप पे भी कोई सीधा साधा नहीं रहा, वो आपसे ज्यादा चालाक है। अमेरिका में आपको इतनी चालाकी नहीं आती होगी जिस तरह वो सारा में रहने वाले को चालाकी आती है, क्योंकि ये चीज ट्रेन कर देता है हर बंदे को। मेरा एक छोटा सा पोता है, वो बड़ा अजीब है, वो कल भी मैं उसे कह रहा था, मैं जब ब्रीफ केस उठा रहा था तो उसने कहा कि वो आप कहाँ जा रहे हैं, तो मैं उसके साथ गप लगाता रहता हूँ हमेशा। जब मैं उमरा वगैरह पर जाता हूँ मैं कहता हूँ कि मैं, तो वो फिर नाराज़ होता है कि आप अल्लाह के घर जाते हैं 5 साल का है और मुझे नहीं ले जाते। तो रात जो उसने कह दिया कि आप कहाँ जा रहे हैं, तो मैंने वैसे बतौर मजाक के मैंने कहा अल्लाह के घर जा रहा हूँ, और झूठ भी नहीं था, मस्जिद भी अल्लाह का घर तो होता है, लेकिन उसके जहन में तो बैतुल्ला होता है अल्लाह का घर। तो मैंने कहा कि अल्लाह के घर जा रहा हूँ, तुम्हारे लिए भी टिकट खरीदूँगा, आप भी मेरे साथ जाएँ। उसने कहा मैं नहीं जा सकता। मैंने कहा कि वो क्यों, तो उसने कहा यू डिडंट टेल मी इन टाइम, क्या आपने मुझे वक्त पर नहीं कहा। तो एनी हाउ पार्थी में अर्ज ये कर रहा था कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मा नहैतुकुम अन्हु फंतहु, नो ग्रे एरिया, नो लूपहोल, जिस चीज से मना कर दिया है बस रुक जाओ। हुजूर ने फरमाया जिस भी चीज से मना कर दिया है से रुक जाओ, फंतहु वमा अमरतुकुम बिही, और जिस चीज का कह दिया है कि करो फातु मिनु मस्तता, तुम तो जितना कर सकते हो करते रहो, क्योंकि करने के काम तो बहुत ज्यादा हैं, हम कमजोर है सारे नहीं करते जो हुजूर ने फरमाए हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो हुजूर ने भी यह समी रिलैक्स कर दिया कि फातु मिनु मस्तता, तुम करो उसमें से जितना कर सकते हो, लेकिन जो मनहियात की बात है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फंतहु, ब्रेक लगाओ, एक स्टेप भी आगे ना जाओ, क्योंकि मैंने मना कर दिया है। तो काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, यही आमल सालेह के करो और ना करो, इन लजीना आमनु व आमिलु सालेहात। और नंबर दो, ईमान ये कितनी कीमती चीज है, न दुनिया इसका मुकाबला कर सकती है और न आखिरत की नेमतें इसका मुकाबला कर सकती हैं। आखिरत की नेमतें ईमान का मुकाबला कर सकती है, जितना वैल्यू और कदर कीमत मुसलमान एक कमजोर मुसलमान के ईमान का है, सारी जन्नत की नेमतें कीमत और कदर में उसके बराबर नहीं है। आप कहें अल्हम्दुलिल्लाह कि हम सारे मोमिन हैं, हम सारे मोमिन हैं। यमुन्नुन अलैका अन अस्लमु कुल ला तमन्नु अलैय इस्लामकुम बलिल्लाहु यमुन्नु अलैकुम अन हदाकुम लिल ईमान। तो वो एक बदू और सहरा आ गया, सहराई आ गया,
हुजूर अलैहिस्सलाम से अर्ज किया, या रसूल अल्लाह अल्लिमनी, अल्लाह के नबी मुझे कुछ तालीमात दें, मुझे कुछ सिखाएं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसरूफ थे सहाबा के साथ, तालीम दे रहे थे। अब ये बदू तो आ गया, बदुओं के पास तो इतना ज्यादा टाइम नहीं होता था, वो तो अपने माल मवेशियों और अपने काम में मशगूल रहते। आ जाते हुजूर अलैहि सलाम भी उनके साथ बात बड़ी सीधी सादी करते, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अल्लाह ने भिजवाया ही था कि हर लेवल के बंदे को अल्लाह की तरफ लगाए रखे। वो फलासफर के साथ फलसफियाना अंदाज से बात करता, एक संजीदा बंदे के साथ संजीदा अंदाज में बात करता, एक मजाही आदमी के साथ मजाह के अंदाज में बात करता। इमाम तिर्मिजी ने तो पूरा बाब लिखा है, बाब मजा फी मजाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मजाह भी करते थे। ये बात औकात हमारे कुछ मौली साहब 24/7 इस तरह संजीदा बैठे रहते हैं, सही है। तो हमारे एक साथी थे, अभी वफात पा गए, अल्लाह करी रहमत कर दे, तो वो अगर किसी मौली साहब को या पीर साहब को इस तरह संजीदा देखता तो वो मुझे कहता, बड़ा लाली था, तो वो मुझे कहता मौली साहब की माँ मर गई है कि किया है, क्योंकि इसके चेहरे पर तो कोई मुस्कुराहट ही नहीं है, सही। तो काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, मैं अर्ज ये कर रहा था कि अब वो बदू और सहराई आ गया, हुजूर अलैहिस्सलाम से हर के रसूल अल्लाह अल्लिमनी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी से कह दिया कि इसको वहां ले जाओ, वक्रा अलैहि हिस्सतन मिनल कुरान, और इसके सामने कुरान करीम का कोई हिस्सा तिलावत करो, क्योंकि बाकी तो अरब आदमी है, वो सीधा साधा तर्जमा तो कुरान का इसका फॉर्म तो इसका आ जाती है, तो आप कोई नासिहाना आयात की तिलावत कर दें इसे। उसको उठा के ले गया और दीवार के पास और शुरू कर दिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा व अख़रजतिल अर्ज़ु अस्क़ालहा व क़ाला अल इंसानु मा लहा يوم إذن تحدث أخبارها بأن ربك أوحالها يوم إذن يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره। अब सूरत का तर्जमा किया है, जब जमीन को हिला दिया जाएगा टू इट्स अटमोस्ट, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ध ज़िलज़ालहा, मफ़ूल मुतलक है लेकिन मुजाफ वाक़े हुआ है। क्या हुआ, क्या हुआ? मुजाफ और मुजाफ उन्ले की सूरत में बाज़ उलमा के नज़दीक शनिया हम कहते हैं शनात, इसलिए नहीं कुरान में मुस्तमल है, वो कहते हैं कि मफ़ूल मुतलक की इजाफत नहीं होनी चाहिए, इस तरह होना चाहिए था कि ज़िलज़ाल, हम कहते हैं कि आप अल्लाह से अरबी बेहतर जानते हैं, सही। तो प्रॉपर अरबी तो किसकी है, अल्लाह की है, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा। अब आप देखें ज़लज़ला आ जाता है, अल्लाह बचाए रखे, तो वो स्केल होता है उसका, क्या कहते हैं उसके स्केल को, रेक्टर स्केल, तो वो कहते हैं कि रेक्टर स्केल पर ज़लज़ले की शिद्दत 5.6, कभी कहते हैं 6.5, सही, तो लिमिटेड होता है, कभी जब 6.5 से ऊपर जाता है तो फिर तबाही आ जाती है, खुसूसन वो जो मरकज के करीब इलाका होता है, मरकज के करीब इलाका होता है, वहां पे बहुत तबाही आ जाती है। तो काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, वो जो जलजला होगा तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि वो जितना जमीन स्पिन कर सकती है उतना स्पिन करवा दूंगा, इज़ा ज़ुलज़िलतिल अर्ध़ु ज़िलज़ालहा, जितना उसमें स्पिन की कैपेसिटी है उस तरह उसको घुमा दूंगा, ये बिल्कुल चरखे की तरह इस तरह घूम जाएगी। और अल्लाह करीम ने फरमाया वो अखरजतिल अर्ध़ु अस्क़ालहा, इसके अंदर जितने सारे दफीने और खजाने हैं, क्योंकि वो जो इतनी तेज स्पिन कर जाएगी तो स्पेरिकल है या सेमाई स्पेरिकल है, ग्लोब है ना, ग्लोब नहीं, ग्लोब है, लेकिन इतना स्पिन करेगी स्प्रेड हो जाएगी, वह इज़ल अर्ज़ु मुद्दत, जब उसको स्प्रेड किया जाएगा तो अब जब स्प्रेड किया जाएगा तो वो यानी वसी भी हो जाएगा, क्या हो जाएगा, योम तुबद्दल अर्ज़ु गैर अर्ज, अल्लाह करीम फरमाते हैं जमीन की ये शेप नहीं होगी जो अब है, क़यामत के दिन इसकी शेप अलहदा हो जाएगी, अभी तो ये कुरवी है फिर वो मबसूदा हो जाएगा, क्या हो जाएगा, मबसूदा हो जाएगा, वह इज़ल अर्ज़ु मुद्दत। तो फरमाया कि जब वो ग्लोब खुल जाएगा तो अंदर के जितने दफीने हैं, वाखरत अर्ज़ु अस्क़ालहा, वो सारे दफीने बाहर आ जाएंगे, वक़ाला अल इंसानु मा लहा,
इंसान हैरत के अंदाज में, व्हाट हैपेंड टू द अर्थ, यौम इज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, तो ये खुद बोल पड़ेगी बेअन्न रब्बका औहा लहा, कि तुम्हारा परवरदिगार जिसका आप नहीं मानते थे, इतने से हैं लेकिन आप उसका नहीं मानते थे, मैं इतनी बड़ी हूं, उसने हुक्म दे दिया सब कुछ निकाल दो तो मैंने निकाल दिया, बेअन्न रब्बका औहा लहा, ये इसको कहते हैं इल्जाम। क्या कहते हैं? यानी जमीन अपनी जुबान और कलिमात से इंसान को मुलजम करेगी कि आप इतने से हैं, कितनी वायलेशन करते रहे और आप सारे मेरे ऊपर रहते थे, मैं कितनी ताबेदार और फरमान बरदार हूं कि अल्लाह ने कहा कि स्प्रेड हो जा और सब कुछ निकालो तो मैंने निकाल दिया। वो अखरत अर्ज असकाला वो काल इंसानो माला योम तो हद अखबारा बेअन रब का, और फिर अल्लाह करीम ने फरमाई योम यसदुरुन्नास on that very day the people will come out going towards Allah subhanahu wa ta'ala, ashtatan spread it, ashtatan spread it, ke muntashir ho ke Allah ki taraf, ka annahum jaradun muntashir yawma yakunu an-nasu kal farash al-mabthus, urte patangon ki tarah, sahi? To sathiyon ne keh diya ke hazrat ye do tasawwurat hai, ek hai locust ka aur ek hai butterfly ka, कि एक आयत में तो अल्लाह करीम ने फरमाया कि इंसान उड़ते पतंगों की तरह वो निकल आएंगे, दूसरे में है का अन्नहुम जरादुन मुंतशिर, लोकस्ट को उर्दू में क्या कहते हैं, टड्डी, के टड्डियों की तरह, सही? तो उन्होंने कहा ये टड्डी और पतंगे के दो तसव्वुरात, मैंने कहा कि फ्रॉम द वेरी बिगिनिंग व्हेन दे विल कम आउट ऑफ देयर ग्रेव्स दे विल नॉट बी एबल टू फाइंड आउट द डायरेक्शन बिकॉज द ब्लो ऑफ इसराफील इट विल बी to such an extent with a big volume that from all six dimension you will be hearing the sound. So apne patange ko dekha hoga, patanga jo udta kabhi daaye jata hai kabhi baaye jata hai kabhi upar jata hai kabhi niche aata hai, sahi? To ibtida mein kyunki insaan imtiaz na kar sakega ke daawat kis janib se hai, to kabhi is tarah kadam kabhi is tarah kadam kabhi is tarah yawm yakunu an-nasu kal फराशिल मफसूस, लेकिन जब उसके सेंस जरा ठीक हो जाएंगे तो फिर उनको पता लग जाएगा कि इस सीध में जाना है, और आपने टड्डी के लश्कर को देखा होगा, वो बिल्कुल ये जो सिस्टम होता है आपका नेविगेशन, वो नेविगेशन सिस्टम पर बिल्कुल, यानी आपने पहला झुंड देखा जिस लाइन पे वो गए, दूसरा झुंड जो आएगा वो रास्ता तब्दील नहीं करेगा, उसी पर जाएगा, जिस तरह जहाजों के फ्लाइट्स के वो होते हैं ना इनविजिबल पास, तो इस तरह इनविजिबल पाथ टड्डी की भी होते हैं कि पर वो सीधे हो जाएंगे और एक ही रास्ते पर सारे अल्लाह की तरफ चले जाएंगे। सो यौम इज़ यसदुरु नासु अश्ताता लियुरौ अमालहुम, सारे इंसानों को उनके आमाल दिखाए जाएंगे, और ये कल इंशाल्लाह खत्म बुखारी में मैं जिक्र करूंगा इंशाल्लाह कि क़यामत के दिन आपके आमाल के पिक्चर नहीं, रियल आमाल आपको दिखाए जाएंगे। एक तो ये कैमरा ये जो है रिकॉर्ड कर रहा है, फिर आप इसको स्क्रीन पर लगा देंगे तो ये सब कुछ स्क्रीन पर आ जाएगा, लेकिन वो रियल अमल नहीं होगा, वो अमल का नक्श होगा, उसकी तस्वीर होगी, लेकिन जो अल्लाह दिखाएगा, अल्लाह करीम यरो अमालहुम रियल अमल। और ये हमारा और मोतज़िला का खिलाफ है कि मोतज़िला कहते हैं कि मुनज़ुल मवाज़ीन अल-क़िस्त यौम अल-क़ियामा, कि अमाल तोले जाएंगे, किया जाएगा। तो मोतज़िला कहते हैं कि ये मुहावरा है, ये प्रोवर्ब है, ये मुहावरा, ये प्रोवर्ब है, क्योंकि अमल तो जैसे आप कर जाते हैं वो फना हो जाता है, वो बाकी नहीं रहता। अब मैं जो बातें कर रहा हूं वो फना हो गए, मैं जो हाथ इस तरह करता हूं, जैसे ही मैंने हरकत की वो हरकत तो फना हो गई, वो तो फिर आपको नजर नहीं आएगी। तो वो कहते हैं जब अमाल बाकी नहीं रहते तो तोला किया जाएगा, तो वो कहते हैं कि इसका माना ही नज़ुल मवाज़ीन अल-क़िस्त, कि इंसाफ किया जाएगा, अदल किया जाएगा, ये प्रोवर्ब है, ये मुहावरा है। हम कहते हैं ऐसी बात नहीं, ऐसी बात नहीं। इमाम बुखारी ने वहां पे तस्रीह कर दी, वा इन अमाल बनी आदम वकौलहुम यूज़न अव तूज़न, कि उनके अक्वाल और अमाल तोले जाएंगे, सो रियल अमल। और अभी तो साइंस ने भी फाइंड आउट कर दिया कि जितने सारे इंसान गुजरे हैं उनके सारे अक्वाल और अमाल ये फिजा में महफूज हैं, ये कहीं गए तो नहीं, यानी आपके मुंह से निकल के अल्फाज वो तो फिजा में मौजूद रहते हैं। अगर फिजा में मौजूद नहीं होते तो आप यहां से टेलीफोन पे बात करते हैं या टीवी पे बात करते हैं तो वहां इंडोनेशिया में क्या कुछ सुनाई देता है।
बाजन में आ गई, ये फिजा में ही जाता है सही, लेकिन आपने उसको चैनलाइज कर दिया और वहां पे एक आला वो सामने रख दिया जिस पे वो कौल व अमल वो जाहिर आता है, बाजन में आ गई। सो इन अमाल बनी आदम व कौलम, मैंने साथियों से कह दिया कि थैंक्स टू दिस न्यू टेक्नोलॉजी कि इसने कुरान सुन्नत के बहुत सारे तसव्वुरात फहम के लिए आसान बना दिए। और कुरान करीम ने भी फरमाया सरुनीहिम आयातिना फिल आफाक व फी अनफुसिहिम हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक अवलम यकफी बिरब्बिका अन्नहु अला कुल्लि शैइन शहीद। अल्लाह करीम फरमाते हैं कि मुस्तकबिल में आप लोग जो तहकीक और रिसर्च करते जाओगे कायनात में भी और इंसानी बदन में भी, आप डॉक्टर साहिबान रिसर्च करते हैं इंसानी बदन में या नहीं करते हैं, और साइंसदान सारे कायनात में रिसर्च करते हैं नहीं, तो अल्लाह करीम फरमाते हैं कि जितने सारे आप रिसर्च करते रहेंगे हम आपको अपनी निशानियां दिखा देंगे कायनात में भी और इंसानी बदन के अंदर भी। हत्ता यतबयन ए यतज़हा, हत्ता यतबयन ए यतज़हा हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक, लोगों के सामने वाज़ह हो जाएगा कि कुरान हक है। हमारे एक साथी हैं डॉक्टर अब भी जिंदा हैं, वो उस जमाने में रशिया में पढ़े थे जब सोवियत यूनियन था और कम्युनिज्म जोरों पर था, तो कम्युनिज्म का तो जोर इसी पर था कि खुदा और मजहब का तस्वूर ही खत्म किया जाए सही, लेकिन वो बड़ा पक्का नमाजी था। तो मैं कभी कभार उससे कहा, मैंने कहा कि ये डॉक्टर साहब काफिर नहीं हुए, मैं उससे कहता कि डॉक्टर साहब आप काफिर नहीं हुए, उसने कहा कि मेरे नजदीक तो साइंसदान और डॉक्टर काफिर हो नहीं सकता, उसने कहा कि मेरे नजदीक डॉक्टर और साइंसदान वो काफिर हो नहीं सकता। मैंने कहा वो क्यों, उसने कहा कि वो तो रिसर्च से गुजरता रहता है और हर एक रिसर्च में आपको खुदा नजर आएगा। सो सनुरीहिम आयातिना फिल आफाक, अल्लाह करीम फरमाते जब आप रिसर्च करोगे तो आफाक में भी आपको अपनी निशानियां वो दिखा दूंगा, व फी अनफुसिहिम आप लोगों के अपने अबदान में भी, हत्ता यतबयन लहुम अन्नहुल हक, अब नई नई रिसर्च जो आ रहे हैं मैं तो फॉलो करता रहता हूं, तो जो कुछ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या अल्लाह करीम ने फरमाया तो रिसर्च से वही चीजें साबित होती जा रही हैं, वही रिसर्च से साबित होती जा रही। अभी तक तो हम इसमें लगे रहे कि किया दिल में भी फहम होता है या नहीं, तो आज तक साइंस ये कहते रहे दिल का फहम से कोई ताल्लुक नहीं, वो तो सिर्फ ब्लड पंपिंग करता है, क्या करता है ब्लड पंपिंग करता है, खून को पुश करता है, साफ करता है फिर भिजवा देता है, फिर साफ करता है फिर भिजवा देता है सही। और हम कहते रहे कि नहीं ऐसा नहीं है, ईमान और अकीदे का ताल्लुक ही दिल से है। अगर कोई बंदा पहले इस्लाम को समझे तो समझना तो होता है दिमाग के जरिए, फिर वो उसे दिल में उतारे तो उसका अकीदा पुख्ता हो जाता है, लेकिन जो बंदा समझे बगैर कलिमा पढ़ ले, क्योंकि असल ईमान तो वही है। हज़रत हकीमुल उम्मत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि हजरत ईमान किस चीज का नाम है, तो तानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि बेटा ईमान मानने का नाम है, ये जानने का नाम नहीं, ईमान मानने का नाम है ये जानने का नाम नहीं। अल्लाह ने ये कह दिया हमने मान लिया, समझ आई या ना आई वो तो फिर कोर से पढ़ते रहोगे तो समझ आ जाएगी। रसूल पाक ने बात कही बस आपने अकीदा रख दिया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है सही, और बगैर इफ एंड बट्स आपने बात कबूल करनी है जो अल्लाह ने की है और जो रसूल पाक ने की है। बाद में कोशिश करें कि उसकी समझ भी आपके आपको आ जाए, लेकिन आप उसको कबूल करने के लिए अपनी समझ को मैयार न बनाए कि पहले मैं समझूंगा, आप क्यामत तक नहीं समझोगे, क्योंकि आप मानोगे नहीं फिर तो मोमिन ही नहीं रहोगे, मुसलमान ही नहीं रहोगे। और यही तो सहाबा का कमाल था रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, हज़रत सलमान अल फारिसी, कौन आप सोए ना, मैंने किसका नाम लिया सलमान फारसी रजी अल्लाह ताला अन्हु। मैंने कहा इस आदमी की शान यह है कि शिया हजरात कहते हैं सारे सहाबा गुमराह हो चुके थे, जो पांच गुमराही से बच गए थे उनमें एक सलमान था सही, और हम कहते हैं कि अगर सहाबा महाज अल्लाह वो सही नहीं थे तो फिर ये इस्लाम आया कहां से। मैंने कहा सहाबा मुसलमान थे रसूल पाक की वजह से सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आज 1400-1500 साल गुजरने के बाद जो मोर देन 1.5 बिलियन मुसलमान हैं और 1400 साल मुसलमान रहे हैं, ये सारे मुसलमान हैं सहाबा की वजह से, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा में 1,20,000, 1,24,000,
या 1,40,000 तीन रिवायत हैं। कहते हैं सहाबा थे आल टुगेदर, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन सबको एड्रेस कर दिया, अरफात में भी और मिना में भी। अरफात में भी जहाँ पे मिना में मस्जिद खीफ है, क्या कहते हैं उसको, ये वैली का नाम है खीफ, तो उस मस्जिद का नाम भी मस्जिद खीफ। तो यहाँ पे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुले मैदान में थे, तो यहाँ पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दे दिया, सही, तो उसको हम कहते हैं खुतबतुल खीफ। और एक खुतबा दे दिया अरफात का, वो तो हमेशा दिया जाता है, सही। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस खुतबे में सहाबा को मुतवज्जे कर दिया। अब आप कहेंगे कि इतनी बड़ी इज्तिमा वहां हुजूर की आवाज कैसे पहुंच रही थी, तो भाई मौजज़े की बात थी एक, और नंबर दो रिवायात में है कि दो जहीरो सौत सहाबी जो बदन के भी बड़े, एक होती है हमारी आवाज, अगर लाउडस्पीकर ना हो तो हम में से आम लोगों की आवाज वहां दरवाजे में भी नहीं सुनी जाती, सही। लेकिन हमारे एफ्रो अमेरिकन ब्रदर, सही, वो जब बोलते रहते हैं तो आदमी कहता है कि तो पता नहीं टीवी पर बोल रहा है, वजह क्योंकि उनके लंग्स इतने मजबूत होते हैं, फितरी तौर पर उनके लंग्स इतने मजबूत। तो जहीर सौत सहाबा थे दो, एक हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला और दूसरे हजरत मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला, दोनों बड़े किबार सहाबा हैं, एक तो हजूर के चचा है और दूसरे मुआज इब्न जबल रजी अल्लाह तआला। तो ये वहां खड़ा था, एक वहां खड़ा था, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बात करते खुतबे में इस तरह कहते, अय्युहन नास, तो वो दोनों सहाबा वहां पीछे वाले लोगों को कह रहे थे, यकूलुर रसूल अय्युहन नास, क्या एहतियात है, हदीस की एहतियात देखिए। उन्होंने ये नहीं कहा कि अय्युहन नास ए लोगो, क्योंकि उनकी अपनी बात भी हो सकती है, उन्होंने कहा कि जो लफ्ज ए लोगो वाला हम कह रहे हैं ये हुजूर ने फरमाया, तो उन्होंने कहा यकूलुर रसूल, रसूल पाक फरमाते अय्युहन नास ए लोगो, हम तो सिर्फ मुकब्बिर हैं उसकी बात पहुंचा रहे हैं। तो एनी हाउ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब वहां पे, आज भी दुनिया ये मानती है कि ये जो यूएनओ का चार्टर है ये चरबा है खुतबे हज्जतुल वदा का, ये क्या है, सही, ये क्या है, चरबा है खुतबे हज्जतुल वदा का। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पे उसूल दे दिए, प्रिंसिपल्स जतमा दिए, इन्नल्लाह हर्रम अलैकुम दिमाअकुम व अमवालकुम व आराज़कुम का हुर्मती यौमिकुम हाजा फी शहरिकुम हाजा फी बलदिकुम हाजा, लोगों अल्लाह करीम ने आपका खून, आपके माल और आपकी इज्जतें एक दूसरे के लिए इतने मोहतरम, ऐसे मोहतरम करार दिए हैं जैसा कि ये दिन मोहतरम है अरफे का, जैसा कि ये मंथ मोहतरम है ज़ुल्हिज्जे का, और जिस तरह ये शहर मोहतरम है मक्का मुअज़्ज़मा का। और यहीं से फिर उलमा कहते हैं वहां अरफात में थे तो उन्होंने कहा कि जी यहां पे हमने कसर पढ़ना है या, मैंने कहा दो आरा हैं कि क्या अरफात ये मक्के का हिस्सा है या नहीं है, ये मक्के का हिस्सा है या नहीं? तो जो कहते हैं मक्के का हिस्सा नहीं, तो अगर आप मक्के में मुकीम भी हो चुके हैं लेकिन वहां से निकल आए तो आप मुसाफिर बन गए, क्योंकि अरफात मक्के का हिस्सा नहीं है। लेकिन जिनकी राय यह है कि अरफात, उन्होंने कहा ये भी किसी की राय है, मैंने कहा हदीस से मालूम है, उन्होंने कहा वो किया, मैंने कहा यहाँ तो हुजूर फरमाते फी बलदिकुम हाजा, तो अरफात का इशारा तो नहीं कर रहे थे, वो किस चीज का इशारा कर रहे थे, मक्के का इशारा कर रहे थे, तो इट मीन्स कि अरफात मक्के का हिस्सा है। तो मैंने कहा दो आ रहा है और जो भी आप करोगे इंशाअल्लाह अल्लाह कबूल फरमाएगा। तो एनी हाउ काबिल एहतराम भाई और मौली साहब, मैं कुछ दीवानगी की बातें करता रहता हूँ, आपने दीवानों को बहुत कम देखा होगा। तो एनी हाउ काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गों, मैं अर्ज ये कर रहा था कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने चार्टर दे दिया और फिर आखिर में कह दिया और तीन बार कह दिया, और रिवायत में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह स्ट्रेट देख रहे थे, अला हल बल्लगतु, तो हज़रत अब्बास और हज़रत मुआज़ दोनों ने कह दिया कि यकूल रसूल अला हल बल्लगतु, नबी पाक कह रहे हैं कि बताओ मुझे मैंने दीन सही पहुंचा दिया, तो फ्रंट पे सारे लोगों ने कहा भला यस। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तरह दाएं देख लिया लोग, अला हल बल्लगतु, हज़रत अब्बास ने भी उस तरह देख लिया कि अला हल बल्लगतु, फिर लेफ्ट साइड पे देख लिया अला हल बल्लगतु, तो
तो सारों ने कह दिया भला या रसूल अल्लाह आपने कोई कोताही नहीं की, जो भी हुक्म आपके पास आया आपने कन्वे कर दिया। सो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फलयुबल्लिग अश्शाहिदु मिनकुम अलगायब फरुब्ब मुबल्लिगिन औहा मिन सामिअ, के जो आप में यहां हाजिर हैं वो गायबीन को ये पैगाम पहुंचा दे, अल्लाह की जमीन पर फैल जाओ ये पैगाम पहुंचाओ। और सहाबा किराम ने कमाल कर दिया, रहे वो मदीना में जोर से या पूरी दुनिया में फैल गए, पूरी दुनिया में फैल गए। आज भी आप जाएंगे इंडिया में सहाबा की खबरें आपको मिलेंगी, पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, सेंट्रल एशिया में, चाइना में, चाइना में तो अरोंची की गरीब एक जगह है जहां पे 70 सहाबा दफन है रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाईन, और ये सोशलिज्म का सारा दौर गुजर गया सही, और वहां वो जो उनका मकबरा है उसके इर्द गिर्द फेंस लगा हुआ है, क्या है फेंस लगा हुआ है। और सोशलिस्ट को तो किसी मजहब मजहब को नहीं मानते थे, लेकिन अल्लाह का करना कि ये नबी के साथ हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे भी उनको महफूज करवा दिया था। वहां पे बोर्ड लगा हुआ है कि प्रोहिबिटेड एरिया फॉर नॉन मुस्लिम्स, इवन दो दैट्स नॉट द केस, बट किसी ने उनको बता दिया होगा, शायद इस हवाले से किसी मुसलमान ने बता दिया होगा, कोई बेहरमती ना करे, तो उस पर लिखा है कि प्राइवेटेड एरिया फॉर नॉन मुस्लिम, के गैर मुस्लिमों के लिए ममनू इलाका है, सिर्फ मुसलमान आ जा सकते हैं। अब ये 70 सहाबा उस जमाने में चाइना में क्या कर रहे थे, उस जमाने में चाइना इतना एडवांस था कि ये पैसे कमाने गए थे। हम और आप जो यहां आए हैं हम क्या दीन के लिए आए हैं, नहीं लगी लिपटी न करें, सही लगी लिपटी न करें, हम किसके लिए आए हैं, कहें डॉलर्स के लिए आए, मैं नहीं आया, तो आप कहेंगे आप किसके लिए आए, मैं मौली साहब से रास्ते में मजाक कर रहा था, मैंने कहा कि असल में मेरे तो ससुराल वाले अमरीकी हैं, सही मौलाना अरशद मदनी, मौलाना अरशद मदनी दारुल देवबंद वाले हज़रत मदनी रहमतुल्लाह अलैह के साहिबजादे और शेख उल हदीस दारुल देवबंद के। तो उसने कहा क़ाज़ी साहब आप क्यों पाकिस्तान छोड़ के यहाँ आए, आप वहाँ पार्लियामेंट के मेम्बर थे, आप वहाँ जे यू आई के जमीयत उलमा के मरकजी नायब अमीर थे, सूबाई अमीर थे, तो आप छोड़ के कहाँ आ गए, वहाँ पर आपका दरस हदीस मशहूर था, दरस तफसीर में बहुत सारे लोग शामिल होते थे, और इन मीन्स के आप क्यों, मैंने कहा हजरत मुझे मसला था। उसने कहा वो किया, मैंने कहा कि वो मसला जी यही था कि मेरी वाइफ अमेरिकन है, सही, तो उसने कहा कि मैं तो यहाँ नहीं रह सकती, तो मैंने कहा अब या पाकिस्तान छोड़ना है या वाइफ छोड़नी थी, सही, तो मैंने कहा कि मैंने वाइफ को नहीं छोड़ा, मैं यहाँ आ गया। तो मौलाना अरशद साहब वो हंस पड़े, उसने कहा अच्छा तो आप हैं मुहाजिर उम्मे कैस। एक सहाबी थे रजी अल्लाह तआला अन्हु, उसकी मोहब्बत थी एक खातून के साथ, उसका रिश्ता चाहते थे, खातून ने शर्त लगा दिया कि मैं आपके साथ शादी करूंगी लेकिन शर्त यह कि मदीना हिजरत करना है। उसका दिल नहीं चाहता था कि वो मदीना हिजरत करे, लेकिन मदीना हिजरत कर, तो उसने हिजरत कर दिया, सही, क्यों मोहब्बत के तो शोकदा कोई मोल नहीं, शोकदा कोई मोल नहीं, तो वो मदीना आ गए और शादी हो गई। सो सहाबा फरमाते वकुन्ना नुसम्मी ही मुहाजिर उम्मे कैस, हम सारे तो अल्लाह के लिए हिजरत कर चुके थे लेकिन अब उसको उम्मे कैस का मुहाजिर कहते थे। उस खातून का नाम क्या था, उम्मे कैस, के ये मुहाजिर उम्मे कैस है। तो मौलाना अरशद साहब ने कहा खाली साहब अच्छा तो हम आपको आज से मुहाजिर उम्मे कैस कहेंगे, कि आप उम्मे कैस के, और मैं आप लोगों को मुहाजिर डॉलर कहूँगा, कि आप लोग भी मुझे मुहाजिर हैं, लेकिन किस चीज़ के मुहाजिर हैं, डॉलर के मुहाजिर हैं, लेकिन अभी नीयत सही करो, अभी नीयत कि हम यहाँ पर रहेंगे तो दीन का काम करेंगे, हम यहाँ रहेंगे तो नबी की दावत फैलाएंगे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और ये दावत फैलाने का ये माना नहीं कि आप ये मीन्स जाके और गैर मुस्लिमों को नाकिन डोर कर दे के दे। हमारे वहाँ पे एक दीवाने से हैं, पता नहीं अब जिंदा है कि मुर्दा है, वहाँ कैलिफोर्निया में, मुद्दत हुई देखा नहीं, उसका कोई दिमागी मसला था, तो वो किसी से मिलता, किसी अमेरिकन से या गैर मुस्लिम से, तो उसे कह देता कि कलिमा पढ़ो वरना जहन्नम में जाओगे। मैंने कई बार उसको समझाया लेकिन उसके जहन में बात नहीं आ रही, दिमागी मसला था। तो एनी हाउ अब ऐसा तो नहीं कह सकते, ऐसा नहीं। हमारे साथ एक बंदा आए, वाइट अमेरिकन था, तो उसने कहा आई वांट टू मीट मिस्टर काजी, ऐसे ओके हाउ कैन आई हेल्प यू, सो यू आर, उसने कहा हाय, मैंने भी क्या हाय,
जाके बिठा दिया वहाँ मस्जिद में। मैंने कहा आप कैसे आए? उसने कहा मैं मुसलमान होना चाहता हूँ। मैंने कही तो बड़ी खुशी की बात है, लेकिन आप कैसे इस्लाम की तरफ रागिब हो गए, क्यों मुसलमान होना चाहते हैं? आपने इस्लाम को स्टडी कर दिया? उसने कहा थोड़ा बहुत। तो मैंने कहा उससे आप मुतासिर हुए? उसने कहा ऐसी बात नहीं है। उसने कहा आपकी एक मुक्तदिया है, इन्हें एक खातून है जो आपकी मस्जिद की खातून है, इजिप्शियन है, उसकी कंपनी है, हम उसके साथ काम करते हैं। मैंने कहा अच्छा। और इतने में मैं देखता हूं वो इजिप्शियन खातून भी है, कहा अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम, अहलन, कैफ अंत या उख्ता, बखैर अंत, وكيف فلان وكيف ابنك وكيف الشغل وماذا حدث الى اخره। उससे पूछ गई थी तो उसने कहा ये मेरे वर्कर हैं। मैंने कहा अच्छा, ये अभी बता रहा था। तो मैंने कहा आप जरा जाएं ताकि मैं इससे तन्हाई में बात कर लूँ। तो वो वहाँ हाल पे चली गई और मैं इसके साथ बात कर रहा था। तो मैंने कहा अच्छा। तो फिर उसने कहा कि कई कंपनियों में हमने काम किया है, लेकिन ये खातून इतनी अच्छी खातून है कि एक तो दोपहर के वक़्त जब ये नमाज और काने का वक्फा करती है तो हम भी वक्फा कर जाते हैं। ये हमेशा ऐसा करती है, वेरी रेयरली शी स्किप्स आर शी मिसेस, कि मोस्टली वो अपने तई कुछ खाना ले आती है और हम सब वर्कर्स को तमा देती है। और उसने कहा आपके जो स्पेशल डेज होते हैं, स्पेशली जो आप उसको रमजान कहते हैं या ईद कहते हैं, मैंने कहा हाँ। तो उसने कहा कि ये हमें गिफ्ट देती है कि हमारे रमज़ान का महीना है, ईद का महीना है, ये फलां है, ये फलां है, ये फलां है। और उसने कहा कि आज तक इसने कभी किसी वर्कर के साथ कोई सख्ती नहीं की और हमने कई बार इससे हेल्प मांग लिया, हालांकि अमेरिका में ये कल्चर नहीं है, लेकिन हमने इससे कर्जा मांग लिया तो उसने बिला रोक टोक हमें कर्जा देने के लिए, और कभी ये भी नहीं कहा कि कब वापस दोगे। सही। तो हमने एक बार उससे पूछ लिया कि आप इतनी अच्छी क्यों हैं? तो इसने कहा कि मैं अच्छी तो नहीं, अच्छी बनने की कोशिश कर रही हूं क्योंकि हमारे दीन का तकाजा है। तो हमने कहा आपका दीन? उसने कहा मैं मुसलमान हूं और ये हमारे नबी की तालीमात है। तो हम उसके इस किरदार से मुतासर होते रहे और एक महीने ज्यादा से सोच रहा था कि मैं इस दीन को कबूल करूं ताकि मुझ में भी ये खसलतें आ जाएं। तो जिस तरह कहते हैं कि एक्शन स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, तो आपने अपने किरदार से यहां दावत को फैलाना है ताकि आपका को वर्कर आपके किरदार को देखकर आपसे पूछे कि ये आप इतने अच्छे कैसे हैं। तो वहां अपने नंबर ना बनाए कि जी मैं तो जिब्रील अमीन का फर्स्ट कजन हूं, सही, और अभी अरसे नीचे उतर के आया। नहीं, आप उस मौके को गनीमत जाने के आपको एक्सेस मिल गया, आप उसे कह दिए हमारे नबी की तालीमात है, ये हमारे दीन की तालीमात है। बात लग जाती है क्योंकि इंसानों की फितरत में अल्लाह करीम ने अच्छाई का अंसर रख दिया है। वह नफ्स वमा सवाहा फअलहमहा फुजूरहा वतक्वाहा। अल्लाह करीम फरमाते टैलेंट ऑफ गुड एंड इवल आई हैव पुट देयर इन ह्यूमन नेचर। सही, उसको जरूरत होती है ताकि आप उस लैंप को लिट कर दें, आप उस लैंप को लिट कर दें ताकि वो जल पड़े, ताकि वो रोशनी देना शुरू कर दे, ताकि वो एलुमिनेट कर दे। तो काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गो, एनी हाउ मैं अर्ज ये कर रहा था कि वो बिद्दू हुजूर अलैहिस्सलाम से कहा कि जी अल्लिमनी शेयान, हुजूर अलैहिस्सलाम ने सहाबी से कह दिया। अब वो उसको पढ़ा रहा था इज़ा ज़ुलज़िलत अर्ज़ु ज़िलज़ालहा وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يراه। سو جو بھی ایک ذرے کے برابر ایٹم ٹو دی ایکسٹینٹ آف این ایٹم اینی باڈی ہو ول ڈو گڈ وہ اسے دیکھے گا قیامت کے دن ومن يعمل مثقال ذرة शर्रा। और एटम, हम अहले सुन्नत वल जमात के मसलक के मुताबिक हम उस जर्रे को कहते हैं जो ये तजज़ी उसके नहीं होती। आप लोग हिदायतुल हिकमत तो नहीं पढ़ते थे? अब यही मसला है ना। मैंने एक बार फिर इन मदारिस पे मेहनत करनी है कि भाई वो कोर्स में वो सारी किताबें वापस ले आए, फिलासफी की और मंतिक की, जुरिसप्रूडेंस की,
सही तो एनी हाउ सो हिदायतुल हिकमत वाले ने फसल फी इब्ताल जुज़ अल्लज़ी ला यतजज़्ज़ा तो उलमा इल्म कलाम उसके मुकाबले में फी इस्बात अल जुज़ अल्लज़ी ला यतजज़्ज़ा कि ऐसा एटम होता है जो तकसीम नहीं होता, चीज को अब जर्रे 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 करता रहे एक जगह आ जाएगा इंडिविजिबल हो जाएगा, वो ना काबिल तकसीम। फलासफा वो तस्वरात में रहते हैं तो तस्वर में इंडिविजिबिलिटी नहीं होती, वो कहते हैं डिविजिबल है। सो एनी हाउ काबिल एहतराम भाई और बुजुर्गो मैं अर्ज ये कर रहा था कि अब अल्लाह करीम ने फरमाया फरमाई अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा व मन यअमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा। अब ये बदू इसको ये बात क्लिक कर गई कि जर्रे पर मुहासबा होगा, इतनी छोटी चीज पर मुहासबा। उसने साहबी से पूछ लिया अब युहासिबुन अल्लाह वाला जर्रा, अल्लाह करीम हमसे जर्रे का हिसाब भी लेगा? साहबी ने भी सिंपल जवाब दिया हाकज़ा यकूलुल्लाह, अल्लाह यही तो फरमाते हैं। अब बदू साहब उसने अपना क्लॉक उठा दिया, उसने कहा सलाम अलैकुम। अब सहाबी ने कह दिया बैठ जाओ, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिम्मेदारी दी है, अब दो तीन मिनट में आप फारिग हो गए, हुजूर सलाम नाराज हो जाएंगे, मैंने आपको शागिर्द तमा दिया, आपने इस तरह तीन पांच कर दिया दो मिनट में। तो उसने कहा हस्बी हाजा, मेरे लिए काफी है, मेरे लिए ये काफी है। उसने कहा नहीं नहीं, मैंने आपको और भी तिलावत करना है, और भी पढ़ाना है, और भी सिखाना है। उसने कहा हस्बी हाजा। इतने में ये जो एक्सचेंज ऑफ वर्ड्स हो रहा था जरा आवाज भी तेज हो गई, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो सुन गए। तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबी से पूछा माजा हदस, क्या हो गया क्या हो गया, यानी क्लास में झगड़ा हो गया है क्या, दो मिनट में झगड़ा हो गया? तो सहाबी ने वाकया बयान कर दिया कि रसूलुल्लाह मैंने उसको सूरह ज़िलज़ाल तिलावत की, जब आखिरी दो आयात पे पहुंच गया फमय अमल मिसकाल ज़र्रतिन खैरन यरा वमय अमल मिसकाल ज़र्रतिन शर्रन यरा, तो इसने मुझसे एक सवाल पूछ लिया हासिबुनल्लाह अला ज़र्रा, अल्लाह करीम हमारे साथ जर्रे जर्रे का हिसाब करेगा? मैंने कहा कज़ा यकूलुल्लाह, अल्लाह यही तो फरमाते। तो इसने कहा कि बस मैं जा रहा हूँ, हस्बी हाजा, मेरे लिए काफ़ी है। तो हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने पूछा तो आप क्या चाहते हैं? उसने कहा जी आपने हुक्म दिया है मैं ज़रा ज़्यादा वक़्त दे दूँ, ज़्यादा कुरान को सिखाऊँ पढ़ाऊँ और तिलावत करूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दाउ फ़इन्नहु क़द फ़क़हा अर्रजुल, उसे छोड़ो कि वो जाए, वो बात की तह तक पहुँच गया, वो बात की तह पहुँच गया कि करो न करो, करो न करो, कि बस अच्छा काम करो क्योंकि मुहासबा होगा, बुरे काम न करो क्योंकि मुहासबा होगा। सो एह दिन सिरातल मुस्तकीम इंशाअल्लाह अल्लाह ने मौका दिया तो अभी तो दो दिन हम यहाँ हैं, तो वहाँ पर इस बात को फिर आगे बढ़ाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اصحابه اجمعين اللهم ربنا احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره ربنا اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا اعنا ولا تهنا واثرنا ولا تؤثر علينا اللهم ربنا اهدنا واهد بنا واجعلنا هداة مهديين دعاة الى سبيلك وحماة الدين ربنا اجعلنا من الراشدين الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه والله سبحانه وتعالى هم आपकी رضا کے لیے یہاں بیٹھے تو آپ ہم سے راضی اور خوش ہو جا او اللہ کریم یہ جتنے سارے ساتھی ہیں یا جو नहीं रुक सके या नहीं आए, खुदा उंदा इन सब के माल हाल और आयाल में खैर बरकत नसीब फरमाए, खुदा उंदा हमें फितन और आफात और बलिया से महफूज फरमा, खुदा उंदा हमारी ईमान गैरत और हया की हिफाजत फरमा, खुदा उंदा हमारी नामूस की हिफाजत फरमा, खुदा उंदा हमारी फैमिलीज की इज्जत हिफाजत फरमा, खुदा उंदा जितने सारे मरीज़ हैं उनको शिफाय कामला हाजिरा नसीब फरमाया, जितने सारे इन दोस्त अहबाब के दोस्त अहबाब में वफात पा चुके हैं खुदा उंदा उनको जन्नतुल फिरदौस नसीब फरमा, खुदा जिनके जो भी तकाजे हैं जो शरीयत के मुताबिक हैं तो आप उनके तकाजों को पूरा फरमा, हाजात की हाजत रवाई फरमा, मुश्किलात की मुश्किल कुशाई फरमा। वसल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़ी मुहम्मदिन व आलिही सहाबे अजमईन। मुझे आप चलते हैं ओ। Jazakumullah khair. Please be reminded, inshallah, tomorrow we have another program after Dhuhr, and then coming Friday we have Muharram, I mean Dhul Hijjah program with Mufti Yasir Nadeem Sahib, inshallah.